نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة لقمان مکی صورت ہے، چار رکوعات، 34 آیات، ترتیب کے اعتبار سے 31st نمبر پر آنے والی صورت. اس کا نام اس حوالے سے کہ اس صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی حکمت عملی سے اس دور کی ایک بڑی مشہور شخصیت لقمان حکیم کا تذکرہ کیا ہے، اور اسی حوالے سے اس صورت کا نام. زمانہ نزول اگر دیکھیں تو یہ مکہ کا جو متوسط دور ہے، یہ اس کے بالکل ابتدائی پارٹ میں نازل ہوئی. ابھی مشرکین مکہ ایمان پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا انکار کر رہے تھے، اور پوری ضد اور ڈھٹائی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقید، مذاق اور استہزاء پر جمے اور ڈٹے ہوئے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لیے ان کو لقمان حکیم کا ایک قول جو ہے وہ اس میں سورہ لقمان میں سنایا، اور یہ محض اس لیے سنایا گیا تھا کہ لقمان حکیم مکہ کی بستی کے لیے ایک بہت نون پرسنالٹی تھا. جیسے ہوتا ہے نا کہ کچھ بڑے سمجھدار اور سیانے اور زیرک لوگوں کے کوٹس جو ہیں اور ان کے اقوال اور سنہرے اقوال کو کوٹ کیا جاتا ہے، اسی طرح لقمان حکیم کی حکمت اور سمجھداری کہ یہ لوگ بہت موترف اور بہت قائل تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لیے لقمان حکیم نے جو اپنے بیٹے کو تاکید اور وصیت اور مشورہ دیا تھا، اور یہ تو میرا خیال ہے ہم سبھی جانتے ہیں کہ ایک باپ جو اپنے بیٹے کو مشورہ دے سکتا ہے وہ اس کا بہترین اور اس کا جو مخلصانہ ترین مشورہ ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لقمان حکیم نے جو اپنے بیٹے کو مشورہ دیا اور نصیحت کی، اس کو سورہ لقمان میں کوٹ کر کے اصل میں یہ بتایا ہے کہ دیکھو وہ لقمان حکیم جن کی فہم، فراست، سمجھداری اور جن کی باتوں اور اقوال کو تم کوٹ کرتے ہو، انہوں نے اپنے بیٹے کو جو مشورہ دیا تھا، یہ تو بالکل وہی باتیں ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں سمجھا رہے ہیں. عقیدہ توحید، شرک سے فی، نماز کا قیام، فکر آخرت. تو لہٰذا ایک بڑی حکمت عملی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کو قائل اور مائل کرنے کی کا طریقہ کار جو ہے وہ ایک لاجک سے اختیار کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم ہدًى ورحمتًى هُدًى وَرَحْمَةً لِّلْمُحْسِنِينَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَٰئِكَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. الف لام میم، یہ کتاب حکیم کی آیات ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی خاص حکمت سے، چونکہ لقمان حکیم کا تذکرہ کرنا ہے، تو لہٰذا قرآن کو بھی کتاب الحکیم کہہ کر پکارا ہے. یہ کتاب حکیم کی آیات ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ہدن ہے، ایک ہدایت ہے. کس کی ہدایت؟ جنت کے راستے کی طرف ہدایت، صراط مستقیم پر چلنے کی رہنمائی اور ہدایت ہے یہ کتاب حکمت والی. اور جس کو اس کتاب سے ہدایت مل جاتی ہے اس کے لیے کیا ہے؟ رحمتن، اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہو جاتی ہے. سب کے لیے ہدن اور رحمتن نہیں، للمحسنین، ان لوگوں کے لیے جو احسان کرتے ہیں، جو محسن ہیں. محسن کون ہوتے ہیں؟ محسن وہ ہوتے ہیں جو اپنے حق سے بڑھ کے لوگوں کو ان کے حق سے بڑھ کے دیتے ہیں، اپنے فرض سے بڑھ
बढ़ के नेकी करते हैं, महज अल्लाह के रजा के लिए करते हैं और महज दूसरों को सुकून और राहत देने के लिए करते हैं और कोई दुनियावी अगराज़ो मकासिद नहीं होते। मोहसिन वो है, एहसान वो है कि जब अखलाक में हुसन है, मामलात में हुसन है, इबादात में हुसन है। तो हुदन और रहमत किन के लिए है? जो मोहसिन है। मोहसिनों की सिफात कैसी हैं? वो लोग जो नमाज पढ़ते हैं। नहीं, कुरान में कहीं भी नमाज को पढ़ने और अदा करने का हुक्म ही नहीं है। वो नमाजें कायम करते हैं। नमाज में एहसान क्या है? कल ही हमने बात की थी ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज कैसे पढ़ो और नमाज में एहसान क्या है। अंता अब्दुल्लाहु, ये कि तुम इबादत करो, का अन्नहु यराहु, इस तरह कि तुम उसको देख रहे हो। और अगर ऐसे नहीं पढ़ सकते तो कम से कम ऐसे तो पढ़ो ना कि गोया वो तुम्हें देख रहा है। तो गोया मोहसिन वो हैं जो नमाज पढ़ते हैं और एहसान की शक्ल से नमाज कायम करते हैं। और क्या करते हैं? वो युतून ज़कता, और वो ज़कात देते हैं। कैसे देते हैं? जैसे अल्लाह ने सूरह बकरा में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम क्या करो? ला तुबतिलू सदकातिकुम बिलमन्नी वल अज़ा, तुम अपने सदकात को एहसान और दुख दे के ज़ाया ना किया करो। तो गोया मोहसिन वो हैं जो ज़कात देते हैं, एहसान करके ज़कात जता कर ज़ाया नहीं करते। और क्यों ये सब कुछ करते हैं? वहुम बिल आखिरति हुम यूकिनून, वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि यही लोग हैं जो अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं और यही फलाह पाने वाले हैं। गोया पहली पांच आयात में अल्लाह सुबहाना ताला ने जो बात बताई है उसका उसकी समरी और लुब्बे लुबाब यूँ है कि अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहे हैं कि इस किताब से हदायत और रहमत पाने वाले या मोहसिन या दुनिया में फलाह पाने वालों की तीन सिफात क्या है। कुरान से हदायत और रहमत समेटने वाले, मोहसिन, या दुनिया और आखिरत में फला पाने वालों की तीन सिफात ये हैं कि वो नमाजें कायम करते हैं, मालों में से ज़कात अदा करते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। अल्लाह हमें मोमिन और मोहसिन बना दे। अल्लाह हमें कुरान की हिकमत वाले अहकामात से हदायत पा के फला के नुस्खों को समेटने की तौफीक अता फरमा दे। अपने पहले पाँच आयात में ये बात करने के बाद फिर अगली आयत में अल्लाह एक तबसरा या एक शक्ल में एक तरह का एक शिकवा कर रहा है कि इतनी हिकमत वाली किताब जिसमें हिकमत के इतने खजाने मौजूद हैं, जिसमें हदायत है, जो रहमतें लेकर आती है, लोगों को मोहसिन बना के उनको फला के नुस्खे सिखाती है, लेकिन इस हिकमत वाली किताब को पसे पुश्त फेंक कर इनको छोड़ के लोग क्या कर रहे हैं? इंसानों में से कोई ऐसा है जो क्या कर रहा है? वो लहवल हदीस खरीद रहा है। क्यों खरीद रहा है? ताकि लोगों को इल्म के रास्ते से भटका दे और इसके रास्ते को दावत और मजाक में उड़ा दे। ऐसा काम करने वालों को अल्लाह ने अंजाम क्या बताकर तंबीह की? उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन, इनके लिए रुस्वा कुन अज़ाब है। कोया एक अमल जिसके लिए अज़ाबुम मुहीन रुस्वा कुन अज़ाब की वईद दी जा रही है, अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की रुस्वाइयों से बचाए, लेकिन इस अमल को समझना बहुत ज़रूरी है। हम इज्जत के हरीस हैं और हम जिल्लत से खौफ ज़दा होते हैं, तो वो अमल जो जिल्लत और रुस्वाई का जरिया बन रहा है उसको समझना ज़रूरी है कि कौन से अमल के लिए अजाबो मोहीन है। वो अमल क्या है? लाहवल हदीस को लोगों को इल्म से गुमराह करने के लिए इस्तेमाल करना। हिकमतों वाली किताब को छोड़ के, हदायत और रहमतों से महरूम करके, इस किताब के इल्म से महरूम करके लोगों को लहवल हदीस के अंदर इन्वॉल्व कर देना, ये वो रुस्वा कुन अजाब का जरिया है। लहवल हदीस का मतलब क्या है? लहव का मतलब है बेकार, ला यानी मोमल, नॉन प्रोडक्टिव और खराफात की चीज़ें। हर वो चीज़ जिसके अंदर कोई मकसद नहीं, कोई प्रोडक्टिविटी और पॉजिटिविटी नहीं और बिल्कुल बेकार और बेसूद और नॉन प्रोडक्टिव है, वो लहव है। हदीस कहते हैं बात को। तो गोया हर बेकार, बेफजूल, ला यानी नॉन प्रोडक्टिव बात जो है वो क्या है? वो लहवल हदीस है। और बात, मेरा ख्याल है अगर आप महसूस करें तो बात बोल कर भी की जा सकती है, लिख के भी की जा सकती है और गा बजा के भी तो की जा सकती है। तो लिहाजा फिर लहवल हदीस की फहरिस्त बनाएंगे तो क्या
बोल कर की जाने वाली सारी बेकार ला यानी गुफ्तगु, जिसमें बेकार की गीबतें, चुगलियां, फजूल किस्म के लतीफ़े और फजूल किस्म की गुफ्तगुएं, हाँ, और या फिर हर किस्म के ये ड्रामे, ये किस्से, ये कहानियां, ये फिल्में, ये सब क्या हैं? ये लाहवल हदीस ही तो है। और फिर जो लिख के की जाती है उसके ज़ुमरे में ये सारे नावल, ये अफसाने, ये किस्से, ये कहानियाँ, ये जो सारे के सारे सियारा डाइजेस्टों के अंदर कहानियाँ और अफसाने आते हैं, ये सब लाहवल हदीस है। और फिर लाहवल हदीस अगर गा बजा के की जाएगी तो ये गाने और ये फजूल किस्म की इश्क व आशिकी पर मबनी जो गज़लें हैं, ये भी सब लाहवल हदीस है। लाहवल हदीस का असल मतलब समझने के लिए मैं आपको वो वाक्या सुनाती हूँ। मक्का की बस्ती में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं वो फैलने लगी, तो मुश्रिकीन मक्का जो हैं उनका एक मरकज़ था जिसे दारुन नदवा कहते हैं। दारुन नदवा में वो लोग जमा थे और वो मुख्तलिफ़ किस्म की साजिशें अपने आगे के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और उनकी बढ़ती हुई जो दीन की प्रीचिंग थी उसको रोकने के लिए वो आपस में जो है मीटिंग कर रहे थे। नज़र बिन हारिस जो एक बहुत मालदार शख्स था वो आया और जो मुख्तलिफ तजावीज़ दी जा रही थी, किसी ने कहा कि ये मशहूर कर दो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वो डीफेमिंग टेक्निक्स में से, किसी ने कहा कि कह दो कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठे हैं, तो नज़र बिन हारिस ने फौरन अपना सर हिलाया और कहा कि तुम लोग समझते हो कि जिसको सारी ज़िंदगी मक्का के लोग असादिक अल अमीन कहते रहे, अब तुम कहोगे कि वो झूठे और काज़िब हैं तो लोग तुम्हारी बात मान लेंगे? किसी ने कहा कह दो कि शायर हैं, तो नज़र बिन हारिस ने फिर सर हिला दिया और कहा कि वो इतने समझदार और इतने ज़ीरक और इतने मामला फहम और इतने मुतहम्मल और इतनी बावक़ार शख्सियत हामिल, तुम्हें नहीं पता कि शायर कैसी दूर दूर की कोड़ियां लाते और कैसी कैसी बहकी बातें करते, लोग हरगिज तुम्हारे शायर के इतराज को नहीं मानेंगे। फिर किसी ने कह दिया कि मजनू, और इसने फिर इस बात की नफी कर दी। और किसी ने कहा कि कह दो कि साहिर है, काहिन है, तो फिर इसने कहा कि काहिन जैसे झूठ और आफत और जुल्म बना लाते हैं, तुम्हारा ख्याल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तुम्हारा यह मनफी और नेगेटिव प्रोपेगेंडा जो है वो फायदा देगा? उसने कहा कि अच्छा तुम लोग छोड़ दो, ये तुम्हारे बस की बात ही नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बढ़ती हुई इस ताकत को रोकना, उनको नाउज़ुबिल्लाह डीफेम करने की कोशिश करना, ये तुम्हारे बस की बात ही नहीं है, ये तुम मेरे हवाले करो, मैं खुद ही कोई बंदोबस्त करता हूँ। मालदार था ये, मक्का की बस्ती से बाहर गया और दूर दराज के इलाकों में इसने सफ़र किया और फिर शाहाने अजम और रुस्तम अरम अजम के जो किस्से थे वो रोम के और कैसरे रोम के और रुस्तम और असफंदियार के किस्से जो हैं वो सारे सीख के लाया। और फिर सीखने के बाद वो मक्का में आया और उसने मक्का के अंदर जो बड़े शोला बयान और जो फायरी किस्म के ऑरेटर्स थे ना, उसको उसने हायर कर लिया और उनको मुआवजे के बदले वो किससे पहले सुनाए और उनके लिए उनकी जिम्मेदारी लगा दी कि लोग जब अपने अपने घरों से, जो इस्लाम कबूल करने वाले हैं, जो अपने घरों से निकल के जब दारे अरकम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरकज में जा रहे होंगे, तो तुम लोगों ने रस्तों में बैठ जाना है, गलियों में, कूचों में, गलियों के कोनों पर, चौराहों पर तुमने बैठ जाना है और अपनी छोटी छोटी महफिलें जो हैं वो कायम कर लेनी है किस्सा गोई की। और ये जो किस्से मैंने तुम्हें सुनाए हैं, बिकॉज मक्का के लोग जो हैं वो तो अनपढ़ थे, उन्होंने तो कभी किस्से कहानियाँ सुनी नहीं थी, तो अब ये रुस्तम असफंदियार के शहाने अरम अजम के किस्से जब सुनेंगे तो ये मशहूर हो जाएंगे और मसमराइज हो जाएंगे और ये रुक जाएंगे और वहाँ जाने की बजाय यही सुन के तुम्हारे किस्से कहानियाँ सुनने लगेंगे। और यही होता था कि ये लोग बैठ जाते थे, अपने किस्सा गोई की महफिलें बर्पा करते थे और बड़ी चरब जबानी से और बड़े शोला बयान से अंदाज से ये किस्से कहानियाँ सुनाते थे और वो अनपढ़ से अरब के लोग इनके किस्से सुनते थे। और फिर जब कहानी पूरे एक अरूज पर एक बड़े ही इंटरेस्टिंग से मोड़ पे पहुंचती थी, वहां उस किस्से को रोक के कह देते थे कि बाकी का किस्सा कल सुनाएंगे और लोग फिर अगले दिन खींचे चले आते थे। और फिर इसका दूसरा काम जो नजर बिन हारिस करता था वो ये था कि उस ज़माने में मक्का की बस्ती में जो जवान और ख़ूबसूरत नौजवान लौंडियाँ थी उनको ख़रीद लेता था और ख़रीदने के बाद उनको नाच गाना सिखाता था। और जिस शख्स के बारे में उसको ये पता चल जाता था कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया है, वो जाके उसका खैरख्वाह बन के, उसका दोस्त बन के, उसको दोस्ती के तकाजे के अंदर उसको वो लौंडी तोहफा दे देता था। और लौंडी को उसने पसे पुष्ट ये सिखा रखा था कि तुम्हारा बस सिर्फ एक ही काम है कि तुमने उसके
घर में जाके नाच गाना उसको दिखाना है, उसको नाच के दिखाना है, गा के दिखाना है, और उसको शराब पिलानी है, और फिर उसको ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दीन और कुरान सीखने से रोक देना है, और यही तुम्हारी असल जिम्मेदारी है। बस ये वो दो काम थे जो नजर बिन हारिस करता था, और यही वो लहवल हदीस थी जिसके साथ वो उस वक़्त 9 मुस्लिमों को इस्लाम और कुरान की तालीमात से डिट्रैक करने, डाइवर्ट करने और डिस्ट्रैक्ट करने के लिए इस्तेमाल करता था। आपको मैं बताती चलूं कि गज़वाए बदर में जो 70 कैदी मुसलमानों के हाथ आए थे, उनमें से सिर्फ ओनली 2 were put to sword, सिर्फ 2 की गर्दनें काटी गई थी, उनमें से एक नज़र बिन हारिस था। बिकॉज ऑल ये जो मनफी सरगर्मी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन क्या करता था, लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाहि बिगैर इल्म, इल्म से रोक कर लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकने की कोशिश लहवल हदीस से करता था। ये मैं आपको ज़रूर ही बताऊं कि नज़र बिन हारिस हर दौर में रहे हैं, आज भी नज़र बिन हारिस और उसकी सरगर्मियां मौजूद हैं, बल्कि आज जो नज़र बिन हारिस की मिलती जुलती सरगर्मियां हैं वो उस दौर के नज़र बिन हारिस के मुकाबले में तो बहुत ज़्यादा कैची और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव और अट्रैक्टिव। आप वो जो किस्से कहानियां सुनाता था उसका नेमुल बदल आज के ड्रामों की शक्ल में है। केबल के ऊपर पाकिस्तान के मुख्तलिफ चैनल्स, इंडियन चैनल्स के इतने ड्रामे लॉन्च हो चुके हैं कि लोगों को सीरियल पिक करना मुश्किल है। और ये आज के ड्रामे, उनके अंदर वो ड्रेसेस, वो मेकअप, वो कॉस्ट्यूम्स, वो हेयर स्टाइल्स, वो बैकग्राउंड्स, वो शूटिंग की एनवायरनमेंट, वो बैकग्राउंड म्यूजिक्स, वो डायलॉग्स जो इतने इंप्रेसिव और इतने कैची हैं, और फिर प्लॉट जो पूरे ड्रामे का बनाया जाता है, और फिर एक पूरे क्लाइमेक्स पे जाके उस ड्रामे को, एक सीरियल को छोड़ के अगली किस्त का इंतजार करवाया जाता है। पूरे का पूरा शहर, स्कूल, कॉलेज, कॉन्वर्सेशंस और गॉसिप्स में बात ही और डिस्कशंस हो रही होती हैं कि अगले ड्रामे के सीरियल में होगा क्या, और यही गुफ्तगू के मरकज है। ना कुरान की बात, ना हदीस की बात, ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के वाकयात की रुदादे हैं तो इन ड्रामों की और उनके किस्सों कहानियों की। घर घर के अंदर आज टैब्स हैं, आईपैड्स हैं, लोगों ने इंडिपेंडेंटली हर एक घर के फर्द के पास अपना अपना टैब है, अपने अपने यूट्यूब के चैनल्स के साथ वो पूरे के पूरे ड्रामे डाउनलोड किए हुए, और रात को सोने से पहले तो इसको देख कर सोए बगैर नींद ही नहीं आती। ये लहवल हदीस है, ये वो लहवल हदीस है जो नजर बिन हारिस की उन भोली भाली रुदादों से बहुत ज्यादा इफेक्टिव और कैची। और फिर उस जमाने में तो उसको लौंडियां खरीद के लोगों के ऊपर मुसल्लत करनी पड़ती थी। आज तो अगर मैं कहूं अल्लाह हमें हदायत अता फरमाए, घर घर के अंदर ये नाच गाने की महफिलें जो हैं वो बरपा हैं, ये कद्दे आदम की वो एलईडीज जो हमारे लाउंजेस के अंदर लगी हुई है, उन एलईडीज के अंदर वो कॉन्सर्ट्स, वो नाच, वो गाने, हर घर के अंदर वो लौंडी मौजूद है, हर घर के अंदर नाच गाने का एहतमाम है, और फिर उसी लाउंज के अंदर जवान साल कवानी बेटी भी बैठी है, साथ ही के उसके सोफे के ऊपर उसका बाप भी बैठा है, उधर ही बहन है, उधर ही भाई है, हया तो जैसे हमने उसको उतार के कहीं फेंक दिया है बिल्कुल। और जब तुझ में हया ना रहे तो तू जो चाहे कर, वो जो चाहे कर की तो हो रहा है। आज तो जिन घरों के अंदर हम नहीं भी चाहते ये लहवल हदीस, पता ही नहीं चलता, टीवी चैनल के अंदर एकदम से ये लहवल हदीस इश्तिहार ऐसे आते हैं कि कोई घर बचा ही नहीं। ये सब नजर बिन हारिस से मिलते जुलते, उससे इंतहाई भयानक और उससे इंतहाई ज्यादा डेंजरस और बहुत ज्यादा नुकसानदेह दज्जाली फितने जो आज हमारे माशरे में अपने जबड़े खोले हमारी यूथ को इनगल्फ करने के लिए मुंतजिर नहीं है, इनगल्फ कर चुके हैं। लहवल हदीस क्या है, अगर आप मुफस्सरीन के हवाले से देखें तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु, जो बहुत बड़े मुफस्सर कुरान थे, जिन्होंने डायरेक्टली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान की तफसीर सुनी और सीखी और समझी और पहचानी, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से जब पूछा गया कि लहवल हदीस जब सूरह लुकमान में आया तो इससे क्या मुराद है, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हुआ वो वल्लाहु गिना, उससे मुराद तो गिना है, गाना बजाना है। और इसी तरह हिब्रुल उम्मा, स्कॉलर ऑफ द उम्मा हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके लिए
एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार दफा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठा के, कभी उनको सीने से लगा के, कभी उनके मुंह मुंह में अपना लुआबे दहन डाल के ये दुआ की थी, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन। ये अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब पूछा गया कि गिना लहवल हदीस से क्या मुराद है, तो उन्होंने भी इसकी तशरीह में गिना और नाच गाना ही बताया। हदीस मुबारका के अल्फाज हैं, हज़रत अबू अमामा बहली रज़ी अल्लाह तआला की रवायत से है, तिर्मिज़ी में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युहिल्लू, हलाल नहीं है। क्या चीज? मुगनिया औरतें। मुगनिया कहते हैं गिना करने वाली, नाचने गाने वाली, मौसीकी के ऊपर गाने वाली औरतों का बेचना और उनका खरीदना और उनकी तिजारत करना हलाल नहीं है, और ना उनकी कीमत लेना हलाल। इसी तरह एक और हदीस में कि उनकी कीमत खाना हराम है। ये तो वो दौर था ना जिसमें मुगनिया औरतों को प्रैक्टिकली इन पर्सन खरीदना और बेचना पड़ता था, उस लौंडी को खरीदना और बेचना पड़ता था गाना सुनने सुनाने के लिए या महफिल कायम करने के लिए। आज मुगनिया औरतों को प्रैक्टिकली इन पर्सन तो खरीदने की जरूरत ही नहीं है। आज के इस सारे साइंटिफिक दौर में वो पहले रिकॉर्ड्स हुआ करते थे, फिर कैसेट्स थी, फिर सीडीज आई, और आज तो चैनल्स हैं, मोबाइल्स हैं, हर किस्म के मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर ये सब कुछ इतना खुला, इतना आसानी और इतनी सहूलत से, जस्ट एट द टैप ऑफ अ फिंगर पता नहीं क्या क्या कुछ अवेलेबल है। तो लिहाजा ये सारे का सारा शोबिज, इसका खाना, इसकी कीमत को लेना देना, इसका कारोबार करना, ये सब क्या है? ये हलाल नहीं है, ये हराम है, रिस्के हराम है। और फिर हदीस के अल्फाज आते हैं, हजरत अबू अमामा बाहिली रजी अल्लाह ताला अन्ही की रवायत से आते हैं कि लौंडियों को गाने बजाने की तालीम देना और उनकी कीमत खरीदना, उनकी कीमत खाना हराम है। कोई इस हदीस से ये पता चलता है कि इवन लौंडियां, उस दौर में लौंडियों को भी गाने बजाने की तालीम देना हराम कहा जा रहा है। आज का दौर देख लीजिए, और आज की इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, द सो कॉल्ड इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर वो स्कूल और वो कॉलेज जिनकी फीसें देने के लिए माँ बाप नोटों की बोरियां और बल्कि चेक्स के जरिए और क्रेडिट कार्ड्स के जरिए पेमेंट्स करते नजर आते हैं, उन स्कूलों के अंदर सिर्फ आजाद नहीं, शरीफ घरानों की खाते पीते शरीफ सो कॉल्ड बसाओकात दीनदार घरानों की बच्चियां मौसीकी सीख रही हैं, नाच गाना सीख रही हैं, लड़कों को नाच गाना और मौसीकी सिखाया जा रहा है। और आफत दज्जाली फितना, अल्लाह हमें शैतान के चुंगल से बचाए, ये मुसलमान घरानों की, मेरे रियासत, मेरे माशरे के मुसलमान घरानों की बच्चियों को नाच गाना सिखा के, ग्रुप्स बना के, ट्रूपेस बना के हिंदुस्तान ले जाके उनके स्कूलों और कॉलेजों में नाच गाने के कॉम्पिटिशन्स करके हिंदुओं की बेटियों और लड़कियों के साथ मुकाबले किए जा रहे हैं। अरे वो हिंदू जब अपनी बहू बनाने के लिए किसी घर में रिश्ता लेके जाते थे तो वो उस बच्ची को पहले नाच के दिखाते थे, देखते थे कि वो नाच सकती है नहीं, क्योंकि उनके दीन के अंदर तो औरत नाचेगी तो उनका खुदा, उनका भगवान नाराजी होगा, वो तो इसलिए नचवा के रिश्ता लेते थे। आज हम उनके साथ जिनके दीन के अंदर नाच गाना है, जो पूजने वाले हैं बुतों के, उनके बाशरे में जाके अपनी बेटियों के सरों से ओढ़नियां उतार के उनको नाच गाने करवा के वहां पर मुकाबले करवाएंगे? हम किधर जा रहे हैं? और इसकी वजह मैं आपको बता दूं, सिर्फ और सिर्फ कुरान से दूरी है, इसके अलावा और कुछ नहीं। लड़कों को आज अपने बेटों को लोग बड़े फखर से तबले सिखा रहे हैं, हारमोनियम सिखा रहे हैं, गिटार सिखा रहे हैं। अरे वो बच्चे वो लड़के जिन्होंने मेरी उम्मत का मुजाहिद बनना था, जिन्होंने कश्मीर की बेटियों के लिए अबू कासिम बनना था, मोहम्मद बिन कासिम बनना था, उनके गलों में गिटार डाल दिए। और मैं आपको बड़ी पथेटिकली कहूं कि आज से शायद 15-20 साल पहले इन सारे बड़ी बड़ी मार्केट्स में चले जाते थे, कहीं मौसीकी के आलात की दुकानें नहीं होती थी, बिकॉज लॉ ऑफ इकॉनमी है ना कि वो डिमांड एंड सप्लाई है। जब माशरे में किसी चीज की डिमांड होती है तो फिर उसी की सप्लाई हो जाती है। आप चले जाइए इन बड़ी बड़ी मार्केट्स में, शहरे लाहौर, शहरे कराची, इस्लामाबाद की मार्केटों में चले जाइए, वहां पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की बाकायदा दुकानें हैं, बिकॉज ये डिमांड है मेरी सोसाइटी की। अब बेटों के गलों में हमने हारमोनियम और गिटार डाल दिए,
फिर रोते क्यों है कि ये आफतें आ क्यों रही हैं और ये तकलीफें आ क्यों रही हैं और उम्मत मुस्लिमा का ये हाल है क्यों, और फिर ये शिकवा क्यों है कि रहमतें हैं तेरी अग्यार के काशानों पर, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। मुसलमान अपने गिरेबान में झांक के तो देखें, हम जा किधर रहे हैं और अपनी अगली नस्ल को कहां भेजने का एहतमाम कर रहे हैं। आज के हालात ये हैं कि एक छोटा सा बच्चा, एक साल का बच्चा जब मुश्किल से पांव पांव चलने लगता है तो फिर नानियां और दादियां बड़े फख्र से माँ को या बाप को कहती हैं, जरा लगाओ तो सही अपने मोबाइल पे वो गाना, और वो गाना लगाते हैं और वो बंदर की तरह एक नाच करने लगता है और सारा घराना तालियां बजाता है, कैके लगाता है, गोया खुश होके उसको दिखाता है। और इस उम्र पे उस बच्चे को जो हमने कन्वे कर दिया कि तुम्हारे इस बंदर नाच पे मैं खुश हूं और हम इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, वो सारी जिंदगी नाचेगा। जब वो नाचेगा और गाएगा तो फिर शायद वो माँ और वो नानी और दादी अपनी जुल्फें नोचेंगी और फिर इस्लाह का रास्ता नहीं मिलेगा। ये हराम है, ये हलाल नहीं है। और वो हदीस मैं आपको हवाला जात से बताती हूँ, नॉर्मली मैं अपने लेक्चर्स में खासतौर पे दौरे कुरान में हवाले इसलिए नहीं देती, आपको सिर्फ ये बता रखा है कि हमारे यहाँ जो लेक्चर्स में हदीसें कोट की जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो तहकीक और तस्दीक के बाद सही अहदीस कोट की जाती हैं, लेकिन वक्त की कमी की वजह से मैं हवाले नहीं दिया करती। लेकिन ये वो चीज़ें जो बसा औकात लोगों को ना एब्जॉर्ब और हजम ही नहीं होती, वो जो कहते हैं कहाँ लिखा है कुरान में, उनको एटलीस्ट हदीस की सनद दे के मैं बता रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस काजी अबू बकर इब्नुल अरबी अहकामुल कुरान में हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक और इमाम मालिक से हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला से, अब्दुल्ला बिन मुबारक और इमाम मालिक जो है हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला से रवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन जलसा, जो बैठा कहाँ पर, एक गाने बजाने वाली एक मुगनिया की महफिल में बैठा। और आज गाने बजाने वाली की महफिल में बैठने की तो एज इट इज जरूरत ही नहीं है, वो कॉन्सर्ट्स हैं, वो फर्शी महफिलें हैं। और फिर जो मैंने अभी आपसे कहा कि आज तो घर घर के अंदर ये महफिल लगी हुई है, बर्पा कर रखी है लोगों ने, और रिमोट के साथ उसके चैनल्स बदल रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह फरमा दी है, जो एक मुगनिया औरत की महफिल में बैठा और उसने उसका गाना सुना, कयामत के दिन उसके कान में पिघला हुआ सीसा डाला जाएगा। और ये बात मैं बहुत दफा आपको आगे भी शायद बताऊंगी कि कयामत के दिन सजा जो है वो गुनाह के उसको दी जाएगी, जो बॉडी पार्ट जिसने गुनाह किया होगा ना उसको पनिश किया जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वा तूबु इलैह, अल्लाह जो जो सुना और जो जो देखा अगर वो तेरी नाफरमानी और सरकशी का था तो उसे माफ कर देना, अल्लाह आइंदा इस्लाह करने की तौफीक अता फरमा दे। इतने क्लियर कट अल्फाज, लेकिन उसके बावजूद जिद और तकरार और ना मानने वाले पूरी ढिटाई से कहते हैं कहां लिखा है कुरान में, कहां लिखा है कुरान में कि मौसीकी हराम है, हमें दिखा दे फिर हम बाज आ जाएंगे। लाहवल हदीस की डेफिनेशन और डिस्क्रिप्शन में मुफस्सिरीन ने कुरान जो उन्होंने राइट फ्रॉम द सोर्स तशरीह सीखी, उन्होंने बता दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया ये हलाल नहीं है, आपने फरमा दिया ये हराम है, आपने फरमा दिया कि अगर सुनोगे तो कान में पिघला हुआ सीसा डाला जाएगा, लेकिन उसके बावजूद ढिटाई है, जिद है, तकब्बुर है, ये मोतरजीन हदीस है, ये मुनकरीन हदीस है नऊज़ु बिल्लाह, जो इसको मानने का इनकार करते हैं। और कैफियत वही है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत की फरमाई कि अन करीब मेरी उम्मत में कुछ लोग शराब का, जिना का, रेशम का और मौसीकी का दूसरा नाम रख के उसको अपने लिए हलाल और जायज कर लेंगे। और मौसीकी का नाम जो है वो रूह की गजा रख लिया गया है। आपने फरमाया उन्हीं में से कुछ लोगों को अल्लाह बंदर और खंजीर बना देगा, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन्हुम, अल्लाह हमें उनमें ना बना दे। ये सारा कुछ होने के बावजूद इतनी जसारतें कि आज हमारे इस माशरे के अंदर फिल्में बना दी गई जिसमें नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक ये कह दिया गया, जवाज मौसीकी का दे दिया गया हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब करके कि एक नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के नबी, वो भी तो खुश अलहानी में गुनगुनाते थे, तो अगर हम गाना गा लेते हैं तो फिर ये कौन सी गलत बात है, तो बिल्कुल मखदूब कौम बनी इसराइल और यहूद का सा रवैया। आगे मैं बात करती हूँ उस चीज़ पर। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तो अल्लाह सुबहाना ताला की हमदो सना करते थे, अल्लाह ने खूबसूरत आवाज़ दी थी तो खुशलहानी से अल्लाह की हमदो सना करते थे और जबूर की आयात की तलावत करते थे,
अल्लाह की हम्द सना के लिए, वहां से गाने बजाने का जवाज कहां से निकल आया? लेकिन शैतान ऐसे ही हीले बहाने करके जवाज निकाल के हराम कारी आसान कर देता है। और फिर ये देख लीजिएगा कि मौसीकी के अंदर कौन सी दो चीजें हैं और इस्लाम में मौसीकी का तसव्वुर क्या है। मौसीकी में एक शेर व शायरी है और मौसीकी में दूसरा म्यूजिक है, इन दोनों का इस्लाम के बारे में तालीमात क्या है। शेर व शायरी के बारे में तो उस दिन भी बात हुई थी सूरह शोरा में कि वो जो बेहयाई और आशकी और इश्क के किस्सों पर और महबूब के हुस्न पर और विसाल के रोने की रुदादों पर और फराक और जुदाई और मिलाप के किस्से कहानियों की शायरियां हैं जिसमें बेहयाई और फहाशी के अलावा कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था तेरा पेट पीप से भर जाए, तेरा पेट पीप से भर जाए, इससे बेहतर है कि वो शेर से भर जाए। तो अक्सर इन सारे के सारे गानों में और गजलों में तो ये सारे इसी किस्म के अशआर है। और दूसरी चीज जो आज इन गानों में है वो क्या है? वो मौसीकी और म्यूजिक। देख लीजिएगा कि इस्लाम में जो म्यूजिक परमिसिबल और अलाउड है वो सिर्फ वो आलाते मौसीकी हैं जो एक तरफ से बंद और एक तरफ से खुले हैं, जैसे दफ है। वो डफली और दफ वगैरह जो एक तरफ से खुला और सिर्फ एक साइड पे मेम्ब्रेन है, सिर्फ वो इस्लाम में परमिसिबल है। वो जो दोनों तरफ से बंद है उनके अंदर वो जो एको आती है ना, जो गूंज आती है ना, जो धमक और रेजोनेंस आती है, उसकी वजह से वो मना और हराम है, सिर्फ इसकी इजाजत है। और फिर वो वाकयात हयात तैयबा के कोट करके जवाब पैदा किया जाता है कि ईद का दिन था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और छोटी छोटी बच्चियां थीं और वो दफली के ऊपर दफली बजा के कुछ गा रही थीं, और जब आप तशरीफ लाए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने उन बच्चियों को मना कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्हें मत रोको, और आपने कहा कि तुम कहो जो तुम कह रही थी। और फिर वो पहले जो अपने जो बहादुरों की और अपने मुजाहिदों की बहादुरी और शुजात के जंगी किस्से जो वो गा रही थी, तो उसके बाद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गाने लगी, दफली बजा रही थी वो छोटी नाबालिग बच्चियां, तो जब वो गाने लगी तो वो कहने लगी कि अब हम में एक रसूल है जो हमें ये बताता है कि कल क्या होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन रोक दिया और आपने मना फरमाया कि नहीं, वही कहो जो तुम पहले कह रही थी, यानी जो शिरकिया अल्फाज थे वो उससे आपने मना फरमाया। तो इससे लोग जवाज बनाते हैं। फिर एक और वाक्या कि आपने हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को एक शादी के मौके पर फरमाया कि तुमने छोटी बच्चियां क्यों नहीं साथ भेज दी कि वो दफ बजाती और कुछ जैसे दिल बहलाती। तो इस मौके पर अव्वल तो कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, सिर्फ दफली है, और कोई ऐसे अशआर नहीं है, सिर्फ जुर्रत और शुजात के किस्से हैं, और फिर इसमें नाबालिग बच्चियां हैं और ख़वातीन का माहौल है। इससे हरगिज आज के नाच गाने म्यूजिक इंडस्ट्री शो बेस फिल्में कॉन्सर्ट्स इन तमाम चीज़ों का कोई तसव्वुर और जवाज ना निकलता है ना निकाला जा सकता है, और ना उनकी हुर्मत को इन चीज़ों से ख़त्म किया जा सकता है। ये सारी की सारी डिबेट और ये सारे के सारे अहकामात होने के बावजूद बड़े फख्र से लोग कह देते हैं कि जी मौसीकी तो रूह की ग़िज़ा है, हम सुनते हैं तो हमें रिलैक्स कर देता है, हमें अनवाइंड कर देता है, ये बहुत रिलैक्सिंग और बहुत सूदिंग होता है नर्व्स के लिए। मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। अच्छा, ग़िज़ा क्या करती है? ग़िज़ा हमारे जिस्म में जब हम खुराक खाते हैं तो हमारे जिस्म में जाती है, जिस्म में हल होती है, हमें क्या देती है? हमारे जिस्म को हरारत देती है, हमारा टेम्परेचर मेंटेन करती है, हमें कुव्वत और ताकत देती है, और फिर हमारे जिस्म को जो बाकी के जर्म्स और ये सारा कुछ है इसके खिलाफ कुव्वत मुदाफियत या इम्यूनिटी या रेजिस्टेंस देती है, फाइटिंग एबिलिटी देती है। तो मुझे बताएं क्या मौसीकी ये सब कुछ देती है? मौसीकी क्या हमें ईमान की हरारत देती है? क्या हमें गर्म और ईमान को जोश देती है? बल्कि मौसीकी और आज के गाने तो पूरे का पूरा ईमान का जनाजा ही निकाल देते हैं। और क्या मौसीकी हमें अमाले स्वाले और ईमान के अंदर कुव्वत और ताकत देती है? ये तो बल्कि उल्टा जो है वो बेहयाई और फहाशी और सुस्ती और काहिली की तरफ मुतवज्जे और माइल कर देती है। और क्या ये आज की मौसीकी और ये गाने और ये सब कुछ जो है, क्या हमें शैतान के साथ कुव्वत मुदाफियत देती है? शैतान की उकसाहटों, उसके वसवसों, उसके हमलों से हमें फाइट करना आसान करती है? बल्कि ये तो उल्टा उसका तर नवाला बना देती है। असल बात यह कि मैं आपको बताऊं कि जैसे आज हमारी यूथ में से बहुत से लोगों ने अपनी डाइट और अपनी खुराक में हेल्थ फूड को छोड़ के ना जंक फूड को और फास्ट फूड को अपनी रूटीन बना लिया, बस वैसे ही हमने रूह की ग़िज़ा में भी कर लिया है।
जो असल रूह की गजा थी, हमने रूह की उस हेल्थ फूड को जिसने ईमान की हरारत देनी थी, जिसने ईमान और अमाले सवालिया का तरबियत और तस्किया करना था, हमने उस हेल्थ फूड को छोड़ के मौसीकी के इस जंक फूड को अपना लिया है। इसीलिए ईमान और अमाल और अखलाक और रवैयों के अंदर ये कमियां और ये सरकशियां नजर और सुस्तियां और काहिलियां नजर आ रही, और बेनमाजी लोग नजर आ रहे, और तारिकीन सलात और तारिकीन नमाज नजर आ रहे। तो लिहाजा रवैया क्या है, हल क्या है आज के इस दौर के अंदर? लाहवल हदीस और मौसीकी को, से नो टू म्यूजिक, से नो टू ऑल फॉर्म्स ऑफ लाहवल हदीस। ये फिल्में, ये ड्रामे, ये किस्से, ये कहानियां, ये मौसीकी, ये नाच गाना, अगर किसी किस्म के कोई आले हैं, कोई वूफर्स हैं, कोई साउंड सिस्टम्स हैं, कोई सीडीज हैं, कोई ऐसी चीजें, तो उठा के फेंक दीजिए, ईंटे मार के तोड़ दीजिए, किसी को तोहफा भी ना दीजिए। हराम चीज का तो तोहफा भी जायज नहीं है। खत्म कर दीजिए, निकाल दीजिए, उखाड़ के फेंक दीजिए अपनी जिंदगियों में से इनको। और फिर जब ये आर्टिफिशियल, ये जंक रूह की गजा हमारी जिंदगी से निकलेगी और फिर हमारी रूहों के अंदर एक प्यास होगी, एक तलब और तड़प होगी, तो फिर रूह तड़प कर अपनी असल गजा की तरफ जाएगी। असल गजा क्या है? तलावत कुरान, समात कुरान। क्या गजा नहीं है? सुना नहीं है कभी आपने? अगर खूबसूरत आवाजें इन ला यानी चीजों को हुसन में इजाफा करने की बजाय कुरान की तलावत के हुसन में इजाफा करने लगी, तो फिर इंशाल्लाह वो प्यासी रूहें उस तलावत कुरान से जरूरी सैराब हो जाएंगी। कभी सुनी नहीं है तलावतें? सूरा नजम की, सूरा कमर की, तीसवें सिपारे की, सूरा रहमान की, सूरा मरियम की, कारी सुदैस की तलावत सुन के तो देखें, ऐसे लगता है, ऐसे लगता है कि जैसे एक दरिया है जो बह रहा है, ऐसे लगता है कि जैसे एक चश्मा, एक फवारा, एक झरना है जो बह रहा है। अल्लाह सुभाना ताला हमें असल रूह की गजा और कुरान के साथ जुड़ के इस लाहवल हदीस को अपनी जिंदगी से निकालने और अल्लाह ये बात लोगों तक भी पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जो हमने समझा समझाया है, अल्लाह इस पर अमल आसान कर दे। अल्लाह हमारा सीना खोल दे। अल्लाह ये बात लोगों तक पहुंचाना हमारे लिए आसान कर दे। हमारी मदद फरमा, हमारी रहनुमाई फरमा, अपनी यूथ को ये तसव्वुर समझाने और उनकी ज़िंदगियों में से भी लाहवल हदीस निकाल कर उनके औकात में बरकतें डालने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहे, अब फिर ये आयत पढ़ लीजिए इसके पस मंज़र को समझने के बाद, कि वो क्या करता है कि ऐसा हदायत वाला, हिकमत वाला कलाम छोड़कर वो लाहवल हदीस ख़रीदता है। क्यों? ताकि लोगों को इल्म से भटका दे और अल्लाह की दावत को मजाक में उड़ा दे। ऐसे लोगों के लिए सख्त जलील करने वाला अजाब है। उसे जब हमारी आयात सुनाई जाती है ना, ये कुरान की आयात और लाहवल हदीस और अहदीस सुनाई जाती है ना, तो बड़े घमंड के साथ इस तरह रुख फेर लेता है गोया उसने कुछ सुना ही नहीं। सुनना कैसे? उसने अपने कानों के अंदर ईयर प्लग्स ढूंसे हुए, उसने कहां से सुनना है? उसने गोया सुना ही नहीं, गोया उसके कान बहरे हैं। अच्छा खुशखबरी सुना दो, खुशखबरी नहीं है ये, सरकास्टिकली अल्लाह कह रहा है, उसको खुशखबरी सुना दो दर्दनाक अजाब की। अलबत्ता जो लोग ईमान ले आएंगे, इन आयात को सुनेंगे, मानेंगे, इनको सुनने के बाद इनकी मानने लगेंगे और फिर नेक अमल करेंगे, उनके लिए नेमत भरी जन्नतें हैं जिनमें वो हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह का पक्का वादा है, वो जबरदस्त और हकीम है। उसने आसमानों को पैदा किया बगैर सतूनों के जो तुम्हें नजर आए, उसने ज़मीन में पहाड़ जमा दिए ताकि तुम्हें लेके ढलक ना जाए, उसने हर तरह के जानवर ज़मीन में फैला दिए और आसमान से पानी बरसाए और ज़मीन में किस्म किस्म की उम्दा चीज़ें उगा दी। ये तो है अल्लाह की तख्लीक, अब ज़रा मुझे दिखाओ उन दूसरों ने क्या पैदा किया है। असल बात यह है कि ये ज़ालिम लोग सरी गुमराही में पड़े हैं, अल्लाह हमें इन में ना बनाए। हमने लुकमान को हिकमत अता की कि अल्लाह का शुक्र करे, जो कोई शुक्र करेगा उसका शुक्र उसके अपने लिए मुफीद है। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा व जालनी शकूरा। और जो कोई कुफर करेगा तो हकीकत में अल्लाह बेनियाज है और आपसे आप महमूद है। याद करो जब लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत कर रहा था तो उसने कहा, सबसे पहली बात क्या बताई लुकमान हकीम ने, वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का पहला निकात था, बेटा अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना। क्यों? इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, सबसे बड़ा शिर्क, सबसे बड़ा जुल्म शिर्क है।
तो अल्लाह सुबहाना ताला की ज़ात की और उसकी सिफात की पहचान में अल्लाह का पहला हक समझा दिया। अल्लाह का पहला हक ये है कि उसको उसकी तमाम ज़ात और सिफात और इख्तियार के साथ वाहिद यकता और अकेला माना जाए, यही है ला इलाहा इल्लल्लाह। तो कहा कि शिर्क जो बहुत बड़ा जुल्म है। और हकीकत यह है कि हमने इंसान को अपने वालिदैन का हक पहचानने की खुद ताकीद की। उसकी माँ ने जोफ पर जोफ उठाकर उसे अपने पेट में रखा और 2 साल उसको दूध छूने में लगे। अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरा लुकमान में ये जो कलाम का अंदाज है इसमें जो बात की जा रही है ना, आयत नंबर 13 में जो बात है वो लुकमान हकीम का मशवरा उसके उनके बेटे को है। लुकमान हकीम ने अपने बेटे को तौहीद का तसव्वुर और शिर्क की नफी समझाकर अल्लाह का हक पहचान करवाया। उसके बाद जो अगली आयत है वो लुकमान हकीम का जुमला नहीं है, वो अल्लाह का के अल्फाज और अल्लाह के कलाम है जो अल्लाह ने लुकमान हकीम के बेटे को समझा दिए। क्या समझा दिया? माँ बाप का हक शनास बना दिया, माँ के एहसान सुनाकर माँ बाप का फर्मा बरदार खिदमत गुदार और एहसान शनास बना, एहसान पहचानने वाला और एहसान जो है वो उसके साथ करने वाला बना दिया। असूल समझाऊँ क्या? लुकमान हकीम ने अपने बेटे को अल्लाह का हक शनास बनाया तो अल्लाह सुबहाना ताला ने बेटे को उन्हीं वालदैन का हक शनास बना दिया। औलाद की तरबियत का बहुत अहम असूल है, याद रखिए, अगर अपनी औलादों को अपना अतात गुजार और ओबीडियंट, अपना फर्मा बरदार खिदमत गुजार बनाना चाहते हैं तो अपना बनाने की बजाय उनको अल्लाह का फर्मा बरदार, अल्लाह के दीन का खिदमत गुजार और अल्लाह के इबादत गुजार बना दीजिए। जब वालदैन अपनी औलादों को अल्लाह का फर्मा बरदार अतात गुजार और दीन का खिदमत गुजार बना देते हैं तो अल्लाह फिर खुद से खुद उनको वालदैन का हक शनास और फर्मा बरदार बना देता है। वी टेंड टू गो द अदर वे राउंड। अल्लाह सुबहाना ताला के हाँ ये तरीका असल तरीका कार है। और फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने माँ बाप के हवाले से ये बताया कि तुम्हारे माँ बाप ने तुम पर इतना एहसान और तुम्हारे लिए इतनी कुर्बानियाँ दी तो फिर क्या करो? अल्लाह ने फरमाया इनिश्कुरली कि तुम मेरा शुक्र करो और अल्लाह के शुक्र के साथ किसका करो? वाली वाली दईक अपने वालिदैन का शुक्र करूँ। क्यों? इलायल मौसीर कि तुम्हें आना मेरे पास है। अल्लाह के हक के बाद आज कुरान में एक दफ़ा फिर वालिदैन का हक, और यहाँ पर वालिदैन के हक में वालिदैन के शुक्र की ताकीद की जा रही है। गोया सबसे ज़्यादा शुक्र तो अल्लाह का करना है जिसने कितनी नेमतें दी हैं। वाइन तुअद्दू नेमतुल्लाहि ला तुहसूहा, अनगिनत नेमतें देने वाले रब्बुल आलमीन का शुक्र सबसे पहले करना है, लेकिन अल्लाह के शुक्र के बाद वालिदैन का शुक्र करना है जो तख्लीक का जरिया थे, जो रबूबियत और पालने का वसीला थे, जो अल्लाह के रिज़्क़ की तरसील का सबब बने थे, उनका शुक्र करना है। लेकिन आज अफसोस वालिदैन की इतनी नाशुक्रिया, नाफरमानी और बदअखलाकियां तो है वो तो अलग है, लेकिन वालिदैन अपने मोहसिनों की इतनी नाशुक्रिया। आपने वो कड़वे कसैले जुमले सुने होंगे ना जो औलाद बड़ी फख्र से इतराते हुए कह रही होती है आपस में बैठ के, दोस्तों की महफिलों में, बहन भाइयों में बैठ के, अब्बा ने हमारे लिए किया ही क्या, अब्बा ने हमें दिया क्या, या अम्मा ने हमारे लिए किया क्या। और अगर कोई बच्चे अम्मा की बात को मान भी लेते हैं एहसान का, तो अम्मा ने किया तो कौन सा एहसान किया, सारी दुनिया की माएँ करती हैं, तो सारी दुनिया की माएँ एहसान करती हैं और सारी दुनिया के माओं के शुक्र का अल्लाह हुक्म दे रहा है। और अब्बा ने, अब्बा ने क्या नहीं दिया और अब्बा ने क्या नहीं किया। अब्बा ने जवानी में अपने खून पसीने की कमाई, अपने मुँह का लुकमा तुम्हारे लिए कुर्बान किया। वो बाप जो सारा दिन मेहनत मुशक्कत करने के बाद खून पसीने की आमदनी और कमाई के साथ बच्चों की आरजुएं, उनकी तमन्नाएं, उनकी डिजायर्स, उनकी ख्वाहिशें सिर्फ पूरी करने के चक्कर में अपनी जरूरतों को छोड़ देता है, अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स को छोड़ देते हैं और बच्चों की तमन्नाएं और आरजुएं पूरी कर देता है, उसके बारे में तुम कहते हो कि बाप ने हमारे लिए किया क्या और बाप ने दिया क्या और माँ ने क्या दिया। अरे माँ ने तो तुम्हें जवानी दे दी, माँ ने तुम्हें अपने दिन का सुकून दे दिया, माँ ने तुम्हें अपने रात की नींद दे दी, माँ ने तुम्हें अपने तन मन धन औकात दे दिए, सब कुछ तुम्हें उसने अपना दांव पे लगा दिया, और क्या देती तुम्हें, और तुमने क्या दिया और तुमने क्या किया। पहले इसका तो मुहासबा कर लो उनकी तनकीद करने और उन पर बात करने से पहले।
तो अल्लाह ने कहा कि सबसे पहले अल्लाह का शुक्र और फिर अपने वालिदैन का शुक्र। फिर अल्लाह ने एक और बात बताई, लेकिन अगर ये वालिदैन ही तुझ पर दबाव डालें कि मेरे साथ तो किसी ऐसे को शरीक कर जिसे तू नहीं जानता, तो उनकी बात हरगिज ना मानना। दुनिया में उनके साथ नेक बर्ताव करता रहे, मगर पैरवी उस शख्स के रास्ते की कर जिसने मेरी तरफ रजू कर लिया है। फिर सब तुमको पलट कर मेरी ही तरफ आना है, उस वक्त मैं तुम्हें बता दूंगा तुम कैसे अमल करते रहे हो। और लुकमान ने कहा, ये सारे अल्लाह के कलाम के जुमले हैं। पहले लुकमान हकीम ने इन शिर्क लज़ुल्मन अज़ीम कहा और शिर्क से रोका, और अब फिर उनकी ताकीद का अगला हिस्सा। बेटा, कोई चीज़ राई के दाने के बराबर भी हो ना और किसी चट्टान में या आसमान में या ज़मीन में छुपी हो, अल्लाह उसे निकाल लेगा। वो बारीक बीन भी है और बाखबर भी। तो बेटा फिर अब क्या कर? बेटा अकीमिस्सलात, नमाज कायम कर। और क्या कर? नेकी का हुक्म दे, बदी से मना कर, और जो मुसीबत भी पड़े उस पर सब्र कर। तो ये है करने के काम, और ये है बताने के काम जो मुझे और आपको अपनी औलादों को बताने हैं। उनको शिर्क की नफ़ी करके तौहीद की पहचान देके अकीदा तौहीद को दुरुस्त करना है, नमाज के कयाम का हुक्म देना है, और फिर उनको माशरे में अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, भलाइयों की ताकीद करने और बुराइयों को इरेडिकेट करने का मैसेज देना। आज जब हम बच्चों को, बस औकात दीनी घराने के अफराद जब अपने बच्चों को नमाज के बाद कहते हैं बेटा दावत में अपना हिस्सा डालो, तबलीग और इरशाद में अपना हिस्सा डालो, तो बच्चे कहते हैं अम्मा इसकी क्या जरूरत है। बच्चे आगे से जवाब देते हैं अम्मा नमाज पढ़ते हैं ना, अम्मा कुरान पढ़ते हैं ना, इसकी क्या जरूरत है। आप देख लीजिए ये जो तरजीहात सूरह लुकमान में बताई जा रही हैं, तौहीद के बाद नमाज और नमाज के बाद अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, लोगों की बुराइयों को निकालते वक्त अपनी बुराइयां और माहौल अपने घर की बुराइयां भी निकल जाती हैं, लोगों को भलाइयां बताते वक्त अपनी जिंदगी में भलाइयां और घर में और अहले खाना में भी भलाइयां राइज हो जाती हैं। और फिर अल्लाह ने कहा कि लुकमान हकीम ने कहा कि सब्र करो। ये वो बातें हैं जिनकी बड़ी ताकीद की गई है, और लोगों से मुंह फेर के ना बात करो, फुला के, अकड़ के, गरूर से इतराते हुए और ज़मीन में अकड़ के ना चल। क्यों? क्योंकि अल्लाह किसी खुद पसंद और फ़खर जताने वाले शख्स को पसंद ही नहीं करता। अपनी चाल में भी इतदाल इख्तियार कर, यानी अकड़ के, घुमंड से, गरूर और फ़खर के सारी का पैगाम दिया। और अपनी आवाज़ों में से क्या कहा? वग़दुद मिन साउती का, अपनी आवाज़ों में से आवाज़ों को पस्त रखो। इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने इजाज़त ही नहीं दी कि ऊँचा बोलने का तसव्वुर ही नहीं है और हर वक्त अब हम मुँह में ही मिनमिनाते रहें। नहीं, आवाज़ों में से कुछ आवाज़ों को नीचा कर लो। कौन सी कुछ आवाज़ों को नीचा कर लो? वो आवाज़ें जब तुम लड़ते हो, तुम झगड़ते हो, तो तुम शाउटिंग और येलिंग और चीखना चिंघाड़ा, वो जो मुनाफिक की सिफत है ना, वैज़ा खौसमा फजरा, उस सिफत को अपने में से निकाल दो। और या फिर ये जो तुम्हारी टीवीज की ऊंची आवाज़ें हैं, तुम्हारे साउंड सिस्टम्स के वूफर्स की म्यूज़िक की ऊंची ऊंची आवाज़ें, ये जो तुम्हारे हमसायों की नींद में खलल डालती हैं, वहाँ कोई बीमार अभी मुश्किल से आँख लगी होगी, कल किसी बच्चे का पर्चा है और अभी वो मुश्किल से सोया होगा और तुम्हारी ऊँची सी मौसीकी की आवाज़ ने उसकी रात की नींद ख़राब करके उसको बेसकून और उसका काम को बर्बाद कर दिया। गाड़ी आती है, चौक के ऊपर खड़ी होती है और इतने ऊंचे नए वो म्यूजिक के डेक वाले वूफर होते हैं कि वो गाड़ी खुद ही नहीं सिर्फ हिल रही होती है, गाड़ी के साथ वाली गाड़ी जो है उसके अंदर भी वाइब्रेशंस महसूस हो रही होती हैं। बदकारी और बेहयाई के तो जो अल्फाज हैं वो और हैं, लेकिन मौसीकी को तरवीज देने के ये क्या अंदाज और क्या रवैये। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ने कहा अपनी आवाज़ को पस्त कर लो। क्यों? क्यों कर लें? क्योंकि सब आवाज़ों से बुरी आवाज़ गधों की आवाज़ होती है। तो ये बड़ा एक खूबसूरत और दो टोक सा तसव्वुर था, और ये वही तालीमात थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्रिकीन को बता रहे थे। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये तसव्वुर बताने के बाद फरमाया, क्या तुम लोग देखते नहीं हो कि अल्लाह ने ज़मीन और आसमान की सारी चीज़ें तुम्हारे लिए मुसख़र और ताबे कर दी हैं और अपनी खुली छुपी नेमतें तुम पर तमाम ही कर दी हैं। इस पर हाल ये कि इंसानों में से कुछ लोग हैं जो अल्लाह के बारे में झगड़ते हैं बग़ैर इसके कि उनके पास कोई इल्म हो या हदायत या कोई रोशनी दिखाने वाली किताब। अल्लाहुम्मा जअल फी कल्बी नूरा वफी समई नूरा वफी बसरी नूरा। और जब उनसे कहा जाता है कि पैरवी करो उस चीज़ की जो अल्लाह ने नाजिल की है, तो कहते हैं कि हम तो उसी चीज़ की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया।
क्या ये उन्हीं की पैरवी करेंगे? खास शैतान उनको भड़कती हुई आग की तरफ क्यों ना बुलाता हो। जो शख्स अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे और अमलन वो नेक भी हो, उसने फिल वाके एक भरोसे के काबिल सहारा थाम लिया और सारे मामलात का आखिरी फैसला अल्लाह के हाथ में है। अब जो कुफर करता है उसका कुफर तुम्हें गम में मुब्तला न करे, उन्हें पलट कर आना तो हमारी ही तरफ है, फिर हम उन्हें बता देंगे वो क्या कुछ करके आए हैं। यकीनन अल्लाह सीनों के छुपे हुए राज तक जानता है। हम थोड़ी मुद्दत तक उन्हें दुनिया में मजा करने का मौका दे रहे हैं, फिर उनको बेबस करके एक सख्त अजाब की तरफ खींच के ले जाएंगे। अगर तुम उनसे पूछो कि जमीन और आसमान को किसने पैदा किया है तो ये जरूर कहेंगे अल्लाह ने। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा जा रहा है? चलो शुक्र है, बात तो समझ आई। लेकिन साथ ही अल्लाह ने तबसरा फरमा दिया, मगर इनमें से अक्सर लोग जानते नहीं है, आसमान में और जमीन में जो कुछ है ना अल्लाह का है, बेशक अल्लाह बेनियाज और आप से आप महमूद है। जमीन में जितने दरख्त हैं अगर वो सब कलम बन जाएं और समुंदर दवात बन जाए जिसे सात मजीद समुंदर रोशनाई मुहैया करें, तब भी अल्लाह की बातें लिखने से ख़त्म नहीं होंगी। सूरह कहफ में भी ये मजमून हमने पढ़ा था ना, कौन सी बातें? अल्लाह की ज़ात की, उसकी सिफात की, उसके इख्तियारात की, उसकी इबादात, उसके अहकामात, उसके एहसानात, उसकी इनामात, उसकी बख्शिशें, उसकी रहमतें, उसकी बरकतें और कितनी बातें, वो ख़त्म नहीं होंगी। अल्लाह हमें अपनी पहचान अता फरमा, अल्लाह हमें अपनी पहचान ईमान अल्लाह फुरकान और बुरहान अता फरमा। हमारे घर वालों में से भी किसी को मेहमा किसी को भी महरूम न रखना। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त और हकीम है, तुम इंसानों को सारे इंसानों को पैदा करना और दोबारा ज़िंदा करना तो अल्लाह के लिए बस ऐसा ही है जैसे एक मुतनफ़िस को पैदा करना और जिला उठाना। हकीकत यह कि अल्लाह सब कुछ सुनने और देखने वाला है। क्या तुम देखते नहीं हो? अल्लाह रात को दिन में परोता हुआ ले आता है और दिन को रात में, उसने सूरज और चांद को मुसख़र कर रखा है, सब एक वक्ते मुकर्रर तक चल रहे हैं। और क्या तुम नहीं जानते कि जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है? ये सब कुछ इस वजह से है कि अल्लाह हक है, उसे छोड़कर जिन दूसरी चीज़ों को ये लोग पुकारते हैं वो सब बातिल हैं, इस वजह से कि अल्लाह ही बुजुर्ग और अल्लाह ही बरतर है। सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। क्या तुम देखते नहीं हो कि कश्ती समुंदर में अल्लाह के फजल से चलती है ताकि वो तुम्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाए? दर हकीकत इसमें बहुत सी निशानियां हैं हर उस शख्स के लिए जो सब्र और शुक्र करता है। मांगे सब्र और शुक्र। अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरा व जअलनी शकूरा व जअलनी फ़ी आईनी सगीरा व फ़ी आयुनिन नास कबीरा। और जब समुंदर इन लोगों पर एक मौत साहिबान की तरह छा जाती है ना, तो ये अल्लाह को पुकारते हैं अपने दीन को बिल्कुल उसी के लिए खालिस करके। फिर जब वो बचा के उन्हें खुशकी पर पहुँचा देता है तो इनमें से कोई इक्तसाद बरतता है और हमारी इंसानियों का इनकार नहीं करता, मगर हर वो शख्स जो दार और ना शुक्रा है। लोगों अपने रब के गजब से डरो और उस दिन से बचो जबकि कोई बाप अपने बेटे की तरफ से बदला नहीं देगा और ना ही कोई बेटा अपने बाप की तरफ से कुछ बदला देगा। कयामत का दिन, घबराहट का दिन, जब काफिरों ने क्या कहना है, हाजा यौमुन उसर, जब काफिरों ने क्या कहना है कि अल्लाह इस हशर की बजाय तो तू हमें जहन्नुम में डाल दे, जब नबी क्या कह रहे होंगे, नफ्स नफसी नफसी हाय मेरी जान, हाय मेरी जान, जब कैफियत क्या होगी, यौम यफिरुल मरु मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही बनी। जिस दिन एक शख्स अपने भाई से भागेगा, वो जो भाई था ना, वो जो जिस्म का टुकड़ा था ना, वो जो पुश्ती बांध था ना, वो जो कहते हैं ना कि भाइयों के बगैर कमर नंगी हो जाती है, वो जो सहारा था पीठ का, वो अपने भाई से भागेगा, वो अपने माँ बाप से मोहसिनों से भागेगा, फिर वो अपनी बीवी और अपने बच्चों से भागेगा और वो क्या कहेगा, वो कहेगा इन सबको फिदिये में दे दो और मुझे छोड़ दो। ये वो नफ्सा नफ्सी का दिन। हदीस में पता चलता है
कि ऐसी घबराहट और ऐसी परेशानी में लोग नबियों के पास सिफारिश और शिफात के लिए जाएंगे। लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मुझे तो अपनी जान का डर है अपनी उस कमी की वजह से कि मैंने तो उस जन्नत का दरख्त का फल खा लिया था और अल्लाह की नाफरमानी कर ली थी। फिर लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह के पास आएंगे और वो फरमाएंगे कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ, मुझे तो वो जो मैंने तौरिया तौरिया वो एक बात होती है जो एक्चुअली झूठ नहीं होती लेकिन इस अंदाज में और इस पैराए में और इस लबो लहजे में की जाती है कि तासुर झूठ का देती है, या आगे रुदाद में आएगा तो मैं तो उस तौरिया के बदले डर रहा हूँ। फिर लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह के पास आएंगे और वो कहेंगे मैंने तो एक जान को कत्ल कर दिया, मैं तो उसके बदले डर रहा हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ लाएंगे, लोग जब आएंगे तो वो कहेंगे मुझे तो डर है मेरी कौम ने मुझे इलाह तक बना के पूछ लिया था, मैं तो उससे डर रहा हूँ। और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, हमें पता चलता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवील अहादीस है तो बस औकात में मफहूम बताती हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर नबी को उनकी ज़िंदगी में एक दुआ लाजिमन कबूल होने वाली दी गई, सब नबियों ने अपनी वो दुआ अपनी ज़िंदगी में कर ली। हज़रत अय्यूब ने दुआ की रब्बी अन्नी मस्सानी अज़ुरु व अंता अरहमुर राहिमीन, हज़रत यूनुस ने की ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने की रब्बी ला तज़र कि अल्लाह तू इनमें से किसी एक काफिर का घर भी ना छोड़ना, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की रब्बना ज़ोलमना अन्फुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। तो हर नबी को दुआ मिली और उन्होंने दुनिया में दुआ कर ली, मुझे दुआ मिली मैंने उसको क़यामत के लिए मौखर कर दिया, मैंने उसको क़यामत के लिए मौखर कर दिया। अब क़यामत के लिए वो मौखर करके वो दुआ क्या होगी? हमें हदीस में पता चलता है, तवील हदीस है, कि अल्लाह सुबहाना ताला सजदे में झुक जा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हजूर सजदे में झुक जाएंगे, तवील सजदा करेंगे और गिड़गिड़ाएंगे। अल्लाह सुबहान ताला मुखातिब होकर फरमाएंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाओ, मांगो क्या मांगते हो, क्या मांगेंगे? फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की निजात, सबसे महबूब कौन? आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, अपनी महबूब जौजा हज़रत खदीजा तो कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत फातिमा कद को तो फरमा चुके थे इनकज़ी नफ्सी की मिन अन्नार फ़इन्नी ला अमलिकु मिन अल्लाही शैया, अपनी जान को बचा लो मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता। हज़रत आयशा को तरबियत और तस्किया कर चुके थे, हज़रत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए तो वो मोतियों के तराशे में महल की खुशखबरी भी दे चुके थे। इस वक्त दुआ क्या होगी? सर उठाओ, मांगो क्या मांगते हो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करेंगे, इलाही उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत, अल्लाह मेरी उम्मत, दुआ करेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए, एक लप भर के हुक्म होगा निकाल दिया जाएगा उम्मतियों को। फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी दफ़ा सजदा करेंगे, वही मुकालमा, अल्लाह उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत, फिर एक लब भर के उम्मतियों का निकाल दिया जाएगा। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी दफ़ा सजदा करेंगे, या अल्लाह उम्मती, और फिर एक लब भर के निकाल दिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके दिल में राई भर भी ईमान होगा फिर उन सबको निकाल लिया जाएगा। ये मोहब्बत है, ये उम्मत की फिक्र है, ये उम्मत की खैर खाही होगी, हशर के दिन भी नहीं छोड़ेंगे जब नबी नफसी नफसी पुकार रहे होंगे, शाफी महशर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती पुकार रहे होंगे, और पुल सिरात पे सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर जाएंगे, अबूर कर लेंगे, लेकिन पुल सिरात के परले सिरे पर खड़े होकर उम्मतियों को आते हुए देख कर क्या फरमाएंगे? सल्लिम रब्बी सल्लिम, अल्लाह मेरी उम्मतियों को सलामती से गुजार देना। क्या मोहब्बत है, क्या शान है, और क्या फिक्र का अंदाज है, क्या सीखना है इन चीजों से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे उम्मतियों में से एक एक से कितनी मोहब्बत, और फिर मोहब्बत का पैमाना, मोहब्बत का पैमाना निजात, बख्शिश, जन्नत का हसूल, उनको हमसे इतनी मोहब्बत, क्या मुझे और आपको अपनी औलादों से इतनी मोहब्बत है? मोहब्बत करके इनकी उनके लिए कोठियां बनाते हैं, उनके लिए जायदादें बनाते हैं, बेटियों के लिए जोड़े बनाते हैं, बहुओं के लिए जेवरात बनाते हैं, उनको बेटों को बाहर की यूनिवर्सिटियों में डिग्रियां दिलवाते हैं, उनकी मुलाजमतों के लिए सिफारिशें करते हैं, रिश्वतें करते हैं, ये मोहब्बतों का पैमाना है? तो क्या जन्नत के महल का हसूल मोहब्बतों का पैमाना भुला के बैठ गए, फरामोश करके बैठ गए? शाफी महशर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के तरीके सिखाना क्या भूल के बैठ गए?
अरे मोहब्बत का तकाजा तो ये है। और फिर ये भी सोचिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे, आपसे, मेरी बेटी से, हमारे बेटे से, हम में से एक एक से इतनी शिद्दत से मोहब्बत कि उस नफसा नफसी के मौके पर भी हमें याद रखेंगे, तो हम अपने आप से पूछें कि हमें उनसे मोहब्बत है क्या? हमें हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है? अकीदत के दावे तो हैं, नात खानी की महफिलें तो हैं, नातिया मुशायरे तो हैं, लेकिन क्या इतनी हकीकी मोहब्बत है? और वो दीन जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे प्यारा दीन था, जिसकी खातिर आपने पत्थर खाए, जिसकी खातिर आप लहूलुहान कर दिए गए, वो दीन का गुलिस्तान जब मेरी और आपकी आंखों के सामने उजाड़ा जाता है, जलाया जाता है, दीनदारों को जब काटा मारा जाता है, तो क्या मैं और आप उतना तड़पते हैं? क्या मेरी और आपकी मोहब्बत का वो हद और वो पैमाना है? अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बका। फिल वाके अल्लाह का वादा सच्चा है, बस ये दुनिया की जिंदगी तुम्हें धोखे में ना डाले, और ना वो बड़ा धोखेबाज कौन शैतान तुम्हें अल्लाह के मामले में धोखा देने पाए। शैतान धोखा देता है मुख्तलिफ तरीकों से देता है, कभी कहता है चार दिनों की जिंदगी खा लो पी लो मौज उड़ा लो, बाबर वैश कोश के आलम दोबारा नीस्त, खुल के जियो मजे से जियो, हाँ और फिर मेरी जिंदगी तुम्हें इससे क्या? ये नारे कौन सिखाता है? शैतान सिखाता है, धोखा देता है। वो कहता है कि सारी दुनिया जो कर रही है तुम भी तो वही कर रहे हो, सारे जहां जाएंगे तुम भी वहीं चले जाना। अल्लाह तो कहता है कसरत को मैं जहन्नुम में डाल दूंगा, और फिर वो धोखे देता है। वो कहता है कोई नहीं आखिरी उम्र पे तुम भी तौबा कर लेना, कभी वो मुलम्मा साजी कहके करके कहते हैं अल्लाह हाँ गफूर रहीम है इसमें कोई शक नहीं, और फिर वो कहता है कि कभी माँ भी अपने बच्चे को आग में डाल सकी, अल्लाह कभी जहन्नुम में बंदे को डालेगा? नहीं डालेगा, अल्लाह ने सबको ही माफ कर देना है। अरे वो जो कहते हैं वो दुरुस्त है, वो जो अल्लाह कहता है लाम लान ना जहन्नुम मिनकुम अजमईन, जो जो शैतान की पैरवी करेगा मैं उस समय सबको जहन्नुम में भर दूंगा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरूनी। उस घड़ी का इल्म, कौन सी घड़ी? कयामत की घड़ी का इल्म अल्लाह के पास है, वही बारिश बरसाता है, वही जानता है कि माओं के पेटों में क्या परवरिश पा रहा है। कोई मुतनफ़िस नहीं जानता कि कल वो क्या कमाई करने वाला है, और ना ही किसी शख्स को ये खबर है कि किस सरजमीन पर उसको मौत आनी है। अल्लाह ही सब कुछ जानने वाला बाखबर है। अल्लाह सुबहाना ताला की सिफ़त कि अल्लाह आलिमुल गैब है, अल्लाह अल्लामुल गयूब है, गैब की कुंजियाँ अल्लाह कुरान में फरमाता है वाइंदहु मफातीहुल गैब, के गैब की कुंजियाँ उसी के पास हैं। गैब की कुंजियाँ पांच हैं, इस आयत में भी आ रहा है, हदीस में भी आता है। गैब की कुंजियाँ क्या हैं? बारिश और बारिश के मामलात, रहम मादर में क्या घटता है और क्या बढ़ता है, रिज़्क कब कहाँ किधर किसको किस कितना कैसे मिलेगा, कल क्या होगा, और मौत कब कहाँ कैसे आएगी, मौत के मामलात। ये पांच चीज़ें जो हैं ये गैब की कुंजियां हैं, अल्लाह के अलावा इनको कोई नहीं जानता। इंशाल्लाह गैब के इल्म पर और बात होगी कि इसको जानना क्या है और अल्लाह ने क्यों इसको मना कर रखा है, लेकिन ये याद रखिएगा कि अल्लाह के सिलावा इनको कोई नहीं जानता। लेकिन खैर ये बात ज़रूर मैं करूँगी कि हमारा दीन बहुत ही एक प्रैक्टिकल सा दीन है, और साइंटिफिक तरक्की और जो इर्तका इंसानी जहन का होता है उसके ख़िलाफ़ हरगिज़ नहीं है। आज बहुत से लोग कहते हैं कि जी ये बारिश जो है ये तो गैब का मामला है, तो क्या फिर आज हम ये जो बारिश की पेशीन गोइयाँ जो हैं इसको पता करने की कोशिश करते हैं, या इसके मुताबिक हम अपने सिस्टम्स और अपने सफ़र या अपने इवेंट्स को टाइट्रेट करते हैं, तो क्या ये शिर्क है, तो क्या हमें नहीं करना चाहिए? तो याद रखिएगा ये जो मीट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स या महकमाए मौसियात जो बारिशों वगैरह के हवाले से पेशेंट गोई करते हैं, अव्वल तो ये गैब नहीं होता। आज बहुत सी मशीनरी जो है उसके ज़रिए देखा जा रहा होता है, और वो बहुत से जो सैटेलाइट्स हैं उनकी तस्वीरों और उनके हालात के हवाले से डिटेक्ट किया जा रहा होता है। अव्वल तो वो गैब होता नहीं, आँखों से देखने और कानों से महसूस करने के बाद इसके बारे में राय कायम की जाती है। और वैसे भी बेहतरीन से बेहतरीन जो मीट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो
वेदर रिपोर्ट देता भी है तो बस इतनी बता सकता है कि कब कहाँ कितनी बारिश होगी और कब सूरज चमकेगा, लेकिन वो फाइन प्रिसीजन से ये तो नहीं बता सकता कि बारिश कितनी आएगी, कितना पानी बरसेगा, पानी कब तक बरसेगा, कौन कौन सी ज़मीन के अंदर जज़ब होगा, कितना ऊपर से बह जाएगा, कितनों को दरख्त इंटरसेप्ट कर लेंगे, ये सारा कुछ नहीं बता सकता। वो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जो है वो अपने आलात की तहकीक के मुताबिक बताता है, तो लिहाजा इसमें कोई शिरकी बात नहीं है। सिमिलरली बहुत से लोग जो हैं वो ये जो है कि रहमे मादर के हवाले से कहते हैं कि क्या ये आज अल्ट्रासाउंड्स करवाना रहमे मादर के जो हालात पता करने के लिए किए जाते हैं, क्या ये भी शिरक होगा और क्या ये भी गैब का इल्म जो है वो मालूम करने की कोशिश होगी और जिसारत होगी और ये शिर्क है। तो असल बात है कि अगर हम अल्ट्रासाउंड या डॉपलर की मशीन देखें तो वो अल्ट्रासाउंड वेव्स होती हैं जो वापस मुनक्कस होती हैं और रिफ्लेक्ट होती हैं और उसको मशीन डिटेक्ट करती है, और उसमें हम अपनी आँखों से उस बच्चे को, रहम के अंदर का वो जो बच्चा है उसको अपनी आँखों से उसके जिस्म के आज़ा को देखते हैं, उसके दिल की धड़कन, उसकी हरकत को देखते हैं, अपने कानों से दिल की धड़कन को सुनते हैं, तो जितना देखते और जितना सुन लेते हैं फिर वो गैब नहीं होता। और मोर ओवर द बेस्ट ऑफ अल्ट्रासाउंड एंड द बेस्ट ऑफ डॉपलर्स जो प्रिडिक्ट करते हैं वो इट इज़ जस्ट अ पार्ट, और जो डॉपलर्स और अल्ट्रासाउंड या एक गायनेकोलॉजिस्ट या ऑब्स्टेट्रिशियन जो प्रिडिक्ट करती है वो क्या होता है, वो सिर्फ एक पार्ट होता है और वो 80% वो भी गलत होता है। मसलन आप देखें एक बहुत टॉप ऑफ द लाइन गायनेकोलॉजिस्ट है, वो पेशेंट को चेक करती है और वो कह देती है कि बीबी मुझे लगता है तुम 2-3 दिनों में फारिग हो जाओगी, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं होता और वो मामला शुरू नहीं होता और वो पूरा महीना निकल जाता है। और फिर एक बहुत ही अच्छी सी डॉक्टर के पास वो आती है और वो 4-5 हज़ार की फीस देती है और उसको चेक करती है और वो कहती है कि नहीं बीबी अभी तो ना तुम्हारे 2-3 हफ्ते ना आराम से गुजर जाएंगे, अल्लाह का हुक्म होता है, रात को वो वापस आ जाती है दर्द जी के साथ आगाज़ होके, तो ये अल्लाह का हुक्म है। तो इसके साथ अगर एक अल्ट्रासाउंड के ज़रिए तशखीस करके माँ की सेहत, बच्चे की सेहत, कॉम्प्लिकेशंस या गलत इफ़ेक्ट्स को प्रिवेंट किया जा सकता है, तो इस्लाम बहुत ब्रॉड माइंडेड, बड़ा ओल्ड फैशन नहीं, बहुत ही मॉडर्न रिलीजन है, और इसमें कोई जो साइंटिफिकली डेवलपमेंट की चीज़ें हैं इनको इस्तेमाल करने से नहीं रोकता। अलबत्त इस चीज़ में एक इतदाल मैं ज़रूरी कहूँगी, आज फिर हमारा खाता पीता तब तक ऐसे माल लूढ़ाता नज़र आता है कि आज कुछ वो डॉपलर 3D डॉपलर हैं जिनके ऊपर ना बच्चे के शक्ल की पूरी कलर्ड पिक्चर निकल रही है, और वो पता नहीं 10-10 हज़ार और कितने 15-15 हज़ार के ऊपर वो 8वें 9वें महीने में बच्चे की शक्ल पूरी निकाल दी जाती है। क्या जल्दबाजी अल्लाह के बंदो, और वही जो है ना अलाज लतुमिन शैतान, इतनी जल्दबाजी है कि रहम के अंदर उस बच्चे की शक्ल को देखने की फिक्र है। वो बच्चा तो जब पैदा हो जाता है तो उसके बाद वो 100 रंग बदलता है और वो 100 शक्लें बदलता है, तो रहम के अंदर देखने की जल्दी के लिए 10-10, 15-15 हज़ार का वो अल्ट्रासाउंड करवा के पैसे उड़ा देते हो, लुटा देते हो, इसके बदले किसी गरीब माँ को दे दो, उसकी दर्द जी में उसको कुछ खिलाने के लिए दे दो, किसी के भूखे बच्चे के लिए दूध और रिस्क के पैसे दे दो, शायद तुम्हारे घरों में बरकत भी ज़्यादा आ जाएगी और आखरत का सामान भी बढ़ जाएगा। अल्लाह सुबहाना ताला हमें हिकमतों को समझने और अपनी ज़िंदगी में एतदाल लाने और गलत चीज़ों पर पैसे अपने ज़ाया करने से बचने की तौफीक अता फरमाए। असल बात यह कि अल्लाह हमें कुरान से जुड़ने की बेहतरीन तौफीक और इसी से रहनुमाई पाने वाला खुश नसीब बनाए। सूरा अस-सजदा मक्की सूरत, 3 रुकुआत, 30 आयात, तरतीब के एतबार से 32वें नंबर पर आने वाली सूरत है। 15वीं आयत में इस सूरत का जो है मज़मून है उसमें सजदे का हुक्म है, और मक्का के दौर में ये सूरत, मक्का के मुतवस्सत दौर में ये सूरत जो है वो नाजिल हुई है, और इसका मौजू जो है वो बुनियादी तौर पर अकीदा तौहीद, अकीदा आखरत और अकीदा रसालत जो है वो ही बुनियादी तौर पर इसका, मक्की सूरतों की तरह इसका बुनियादी मज़मून है। और ये भी मैं बताती चलूं कि यहाँ पर अब जो चौथा ग्रुप सूरतों का हम अब तक पढ़ रहे थे, इसमें हमने 7 मक्की सूरतें पढ़ी सूरा फुरकान से। सूरा नूर के ऊपर हमारा 3रा ग्रुप सूरतों का मुकम्मल हुआ था, और सूरा नूर 3रे ग्रुप की आखिरी सूरत थी। 4था ग्रुप सूरा फुरकान से शुरू हुआ, वहाँ से लेकर 7 मक्की सूरतें हमने इस 4थे ग्रुप में पढ़ी। सूरा अस-सजदा 4थे ग्रुप की आखिरी मक्की सूरत है, और फिर इसके बाद एक बहुत भारी भरकम अहकामात वाली, ये पूरी की सारी 7 मक्की सूरतों ने ईमान अकायद को दुरुस्त किया, और फिर उसके बाद सूरा अहज़ाब की मदनी सूरत अहकामात पर मुश्तमिल दी जाएगी। तो इस सूरत, इस ग्रुप की ये आखिरी मक्की सूरत है।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें पता चलता है कि आप जुम्मे के दिन फजर की नमाज में पढ़ना इसका साबित भी है, और रात को सोते वक्त पढ़ना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से सूरह मुल्क की तरह साबित है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। तंज़ीलुल किताबि ला रैबा फीहि मिन रब्बिल आलमीन। अलिफ लाम मीम, इस किताब की तंजील। तंजील का मतलब होता है आहिस्ता आहिस्ता, स्लो स्टेडी प्रोग्रेसिव बट कॉन्टीन्यूस, और ये नज़ूले कुरान का अंदाज है। तंजील कुरान की बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है। क्या ये लोग कहते हैं इस शख्स ने उसे खुद घड़ लिया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतराज़ा नहीं, बल्कि ये हक है तेरे रब की तरफ से ताकि तू मुतनब्बे कर दे एक ऐसी कौम को जिसके पास तुमसे पहले कोई मुतनब्बे करने वाला नहीं आया, शायद ये कि वो हदायत पाए। वो अल्लाह है आसमान और ज़मीन को और उन सारी चीज़ों को जो उनके दरमियान है, छः दिनों में पैदा किया और इसके बाद अर्श पर जलवा फरमा हुआ। उसके सिवा ना तुम्हारा कोई हामी और मददगार है और ना कोई उसके आगे सिफारिश करने वाला है, फिर क्या तुम होश में नहीं आओगे? वो आसमान से ज़मीन तक दुनिया के मामलात की तदबीर करता है और उसकी तदबीर की रुदाद ऊपर उसके हजूर जाती है एक ऐसे दिन में जिसकी मिकदार 1000 साल है। ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अल्लाह के नज़दीक 1 साल दुनिया के 1000 साल के बराबर है। वही हर पोशीदा और ज़ाहिर का जानने वाला, ज़बरदस्त और रहीम, जो चीज़ भी उसने बनाई खूब ही बनाई। उसने इंसान की तख्लीक की इब्तिदा गारे से की, फिर उसकी नस्ल एक ऐसे सत से चलाई जो हकीर पानी की तरह है, फिर उसको निक सुख से दुरुस्त किया, उसके अंदर अपनी रूह फूंकी और तुम्हें कान और आँखें दीं और दिल दिए, लेकिन तुम कम ही शुक्र करते हो। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरन व जालनी शकूरा। ये लोग कहते हैं जब हम में रल मिल चुके होंगे तो क्या हम नए सिरे से पैदा किए जाएंगे? असल बात यह है कि अपने रब की मुलाकात के मुनकर हैं। उनसे कहो, मौत का वो फरिश्ता जो तुम पर मुकर्रर किया गया है तुम्हें पूरा पूरा अपने कब्जे में ले लेगा और फिर तुम अपने रब की तरफ पलटाए जाओगे। मौत का फरिश्ता पूरा पूरा ले लेगा। आपको पता है कि इंसान के जिस्म में ना दो रूहें होती हैं, एक उसकी नफसानी एक हैवानी रूह। जब हम सोते हैं तो एक रूह निकल जाती है लेकिन दूसरी रूह को जिस्म में रहने दिया जाता है, लेकिन मौत के वक्त मलकुल मौत अल्लाह के हुक्म से दोनों रूहों को मुकम्मल निकाल लेता है और यही रूह और जिस्म की मुकम्मल जुदाई मौत की हालत है। अल्लाहुम्मा आईनी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम में से एक एक से मोहब्बत है कि हमें ज़िंदगी के हर मुश्किल मरहले से बचने की दुआएं सिखा दी, शैतान से बचने की, अर्ज़ल उम्र से बचने की, निफाक से बचने की, बद अख्लाकी से बचने की, और यहाँ पर बुरी मौत और मुश्किल मौत की मुश्किलात से बचने की। आपने फरमाया था ना, मौत की बेहोशियाँ बड़ी सख्त हैं और उन मौत की बेहोशियों से बचने के लिए आपने दुआ सिखा दी, और ये मसनून दुआएं हैं। नबियों की दुआएं कबूल हो चुकी और होंगी, इसलिए इनको याद करके अपनी जिंदगी में राइज कर लीजिए। काश तुम देखो उस वक्त, यानी जब मौत आ जाएगी, मलिकुल मौत ले जाएगा, तो उसके बाद क्या होगा? तुम देखो वो वक्त जब ये मुजरिम सर झुकाए अपने रब के हजूर खड़े होंगे, उस वक्त क्या कह रहे होंगे? ए हमारे रब, अब हमने खूब देख लिया, दुनिया में कान भी दिए थे आंखें भी दी थी, ना आंखों से कुरान पढ़ते और समझते थे ना कानों से कान सुनते और सीखने की कोशिश करते थे। अब कयामत के दिन कहेंगे, ए हमारे रब हमने खूब देख लिया और हमने अब सुन भी लिया, अब हमें वापस भेज दे कि हम नेक अमल करें, अब हमें यकीन आ गया है। जवाब में इरशाद होगा, अगर हम चाहते ना तो पहले ही हर नफ्स को उसकी हदायत दे देते, मगर वो मेरी बात पूरी हो गई जो मैंने कही थी कि मैं जहन्नम को जिनों और इंसानों से भर दूंगा। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। बस अब चखो मज़ा इस हरकत का कि तुमने इस दिन की मुलाकात का इनकार कर दिया था, हमने भी तुम्हें फरामोश ही कर दिया। चखो हमें इसकी के अजाब का मज़ा अपने करतूतों की पादाश में। हमारी आयात पर तो वही लोग ईमान लाते हैं ना कि जिन्हें जब आयात सुनाकर नसीहत की जाती है तो सजदे में गिर जाते हैं। कुरान की आयात को सुनने के बाद सजदे में क्यों गिरते हैं?
अल्लाह की नेमत के एतराफ के तौर पर कि शुक्र है अल्लाह, मेरी मोलते अमल में, मेरी जिंदगी में, मेरी जिंदगी का बहुत सा हिस्सा इसकी महरूमी में गुजर गया, लेकिन मरने से पहले पहले तूने मुझे सुना तो दिया, समझा तो दिया, मुझ तक पहुंचा तो दिया, मेरे इस्तगफार का मौका दे तो दिया, तो शुक्राने के तौर पर सजदे पे गिर जाते हैं। और फिर जब कुरान की आयात पढ़ते हैं, अपनी कमियों और कोताहियों को देखते हैं, अपनी अपनी गलत रवि का एहसास होता है, तो फिर नदामत और पशेमानी से अल्लाह से तौबा करने के लिए, इस्तगफार के लिए झुक जाते हैं। और फिर अल्लाह से इन बातों पे जो पढ़ी और सुनी है उन पर इस्तकामत से अमल करने और सराते मुस्तकीम पर साबित कदमी से डटने की दुआएं मांगने के लिए सजदे में झुक जाते हैं। क्योंकि आपको पता है ना कि सजदे में हदीस के अल्फाज हैं, दो अल्फाज हैं, एक तो ये कि अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं कि मेरा बंदा जब सजदे की हालत में होता है उस वक्त वो मेरे करीब तरीन होता है, और हदीस में आता है कि जब तुम सजदे में होते हो तो अल्लाह दुआएँ कबूल करता है, लिहाजा क्या किया करो, कसरत से दुआएं किया करो। नमाज के सजदों में तो हम सिर्फ, चाहे वो फ़र्ज़ नमाज है, चाहे सुन्नत है, चाहे नफल नमाज है, उसमें तो हम सिर्फ और सिर्फ वो पांच मसनून दुआएं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदों में पढ़ी, हम सिर्फ वो पढ़ सकते हैं, और वो भी बजाते खुद बहुत प्यारी दुआएं। हमारे जो नमाज के कार्ड्स हैं ना, उसमें वो सारी दुआएँ मौजूद हैं। और हाँ जी, वो जो मैंने आपको उसने सूरह मोमिनून में कहा कि हमारे लिए दुआ इस्तफ्ता मुख्तलिफ मौजूद हैं, रकू की पांच दुआएं हैं, सजूद की पांच दुआएं हैं, तो वो सारी दुआएं हमारे नमाज कार्ड्स में मौजूद हैं। अगर आपको राबता करना है तो हमारी इंतजामिया से जरूर ही राबता कीजिएगा और अपनी नमाजों में भी हुसन पैदा कीजिएगा। लेकिन मैं यहाँ यही बात बता रही हूँ कि नमाज के सजदों में तो सिर्फ वही कुरान मसनून दुआएं पढ़ी जा सकती हैं जो सजदे की दुआएं, अदद नमाज सलाम फेरने के बाद हम जो सजदा करते हैं नफल सजदा, उसमें हम अपनी जबान में भी दुआ कर सकते हैं और उसमें हम मसनून दुआएं भी पढ़ सकते हैं। लेकिन हदीस के अल्फाज हैं कि मुझे सजदे में कुरान पढ़ने से रोका गया है, तो लिहाजा जो रब्बी और रब्बाना की दुआएँ हैं वो नफल सजदों में भी नहीं की जाएंगी, तो इसलिए वो सजदे में गिर जाते हैं और अल्लाह की हम के साथ तस्बीह करते हैं और तकब्बुर नहीं करते। ये आयते सजदा है, उनकी पीठें बिस्तरों से अलग रहती हैं, वो अपने रब को खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं और जो कुछ रिस्क हमने उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं, फिर जैसा कुछ आंखों की ठंडक का सामान उनके आमाल की जजा में उनके पास छुपा के रखा गया है ना, उसकी किसी मुतनफ्फिस को खबर नहीं। भला ये कहीं हो सकता है कि जो शख्स मोमिन हो वो उस शख्स की तरह हो जाए जो फासिक है? ये दोनों बराबर तो नहीं हो सकते। जो लोग ईमान लाए हैं, जिन्होंने नेक अमल किए हैं, उनके लिए तो जन्नतों की कयामगाहें हैं ज़ियाफ़त के तौर पर उनके आमाल के बदले में, और जिन्होंने फिस्क यानी अल्लाह की नाफरमानी और डिसोबीडियंस इख्तियार की है उनका ठिकाना दोज़ख है। जब कभी वो उससे निकलना चाहेंगे उसी में धकेल दिए जाएंगे और उनसे कहा जाएगा चखो अब उस आग के अजाब का मजा जिसका तुम इनकार करते थे। उस बड़े अजाब से पहले हम इसी दुनिया में किसी न किसी छोटे अजाब का मजा चखाते हैं। क्यों चखाते हैं? छोटे छोटे अजाब क्यों आते हैं? कभी सैलाब, कभी जलजले, कभी जरसूम में, कभी वायरसेस, क्यों? कि वो अपनी बागियाना रविश से बाज आ जाएं। और उससे बढ़ के जालिम कौन है कि जिसे उसके रब की आयात सुनाई जाती हैं, उसके जरिए नसीहत की जाती है। हाँ, आज हमने लाहवल हदीस पढ़ी, किसी दिन हम सूद पढ़ते हैं, किसी दिन हम लिबास के अहकाम पढ़ते हैं, किसी दिन हम अखलाक के लिबास पढ़ते, सुनाई जाती हैं हदीस बता बता कि उनकी तशरी तौजी नसीहत की जाती है, लेकिन वो क्या करता है? उससे मुंह फेर लेता है। अल्लाह हमें इनमें ना बनाए, अल्लाह सुन के अतात करने वाला बनाए, अल्लाह इस रास्ते पर चलना आसान कर दे। जो पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, सुनते हैं, सुनाते हैं, तेरी तौफीक और एहसान से सुनते हैं, अल्लाह उस पर अमल आसान कर दे। अल्लाह सब सुनने वालों के अमल की रुकावटें दूर कर दे। अल्लाह सराते मुस्तकीम पर इस्तकामत अता फरमा, बेहतरीन साथी मुआविन मददगार अता फरमा, बेहतरीन तहरीकों और बेहतरीन काफिलों का रूहे रवा बना, और इस पर चलते चलते अपने अगले पिछलों के साथ हमें जन्नतुल फिरदौस में जमा फरमा।
ऐसे मुजरिमों से तो हम इंतकाम लेंगे, उससे पहले हम मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दे चुके हैं, लिहाजा उसी चीज़ के मिलने में कोई शक ना करें। इस किताब को हमने बनी इसराइल के लिए एक हदायत बनाकर भेजा था, और जब उन्होंने सब्र किया और हमारी आयात पर यकीन लाते रहे, तो हमने उनके अंदर ऐसे पेशवा पैदा कर दिए जो हमारे हुक्म से रहनुमाई करते थे। यकीनन तेरा रब क़यामत के रोज़ उन बातों का फ़ैसला करेगा जिसमें वो इख्तिलाफ करते थे। और क्या उन लोगों को तारीखी वाक़यात में कोई हदायत नहीं मिली कि उनसे पहले कितनी कौमों को हम हलाक कर चुके हैं, जिनके रहने की जगहों में ये आज चलते फिरते हैं, उनमें बड़ी निशानियां हैं? क्या ये सुनते नहीं हैं? और क्या इन लोगों ने कभी ये मंजर नहीं देखा कि हमने बेआबो गया ज़मीन की तरफ पानी बहा के लाए, और फिर इसी ज़मीन से वो फसल उगाई जिससे उनके जानवरों को भी चारा मिलते और ख़ुद भी खाते? तो क्या उन्हें कुछ नहीं सूझता? ये लोग कहते हैं ये फैसला होगा कब अगर तुम सच्चे हो? उनसे कहो फैसले के दिन ईमान लाना उन लोगों के लिए कुछ नफा बख्श नहीं होगा जिन्होंने कुफर किया, और उनको कोई मोहलत नहीं मिलेगी। अच्छा, उन्हें उनके हाल पे छोड़ दो, इंतजार करो, ये भी मुंतजर हैं। अल्लाह सुबहाना ताला हमें ज़िंदगी की मोहलत अमल में रब की तरफ पलटने, अतात का लिबादा ओढ़ने और साबित कदमी से बंदगी करने की तौफीक अता फरमा। तफसीर सूरा सबा, मक्की सूरत। मैं आपको ये बताती चलूँ कि हमने सूरा नूर और अहज़ाब को अपने रमज़ान के दिनों के लिए मौखर कर रखा है। सूरा सबा मक्की सूरत, 6 रकुआत, 54 आयात, तरतीब के एतबार से 34th नंबर पर। आयत नंबर 15 में अल्लाह सुबहाना ताला ने लक़द काना लिसबाइन फी मस्कनहिम आया कि उनके जो रहने की जगह हैं उसमें एक निशानी है, और मक्का का जो दरमियाना और मुतवस्सित दौर है उसमें बुनियादी तौर पर यह सूरत नाजिल हुई है, और दावत तौहीद और आखरत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगाए जाने वाले एतराज़ात जो हैं उसका बुनियादी तौर पर इसमें जवाब दिया। अगर हम देखेंगे तो इसका बुनियादी मज़मून कुछ ये है कि अल्लाह सुबहाना ताला अपनी तख्लीक और अपनी मखलूक दिखाकर ये बताएंगे कि मेरी तख्लीक को देखो और मुझे पहचान कर मेरा जिक्र करो। फिर अल्लाह सुबहाना ताला अपनी इनामात और अपनी नेमतों का तस्करा करके ये सिखाएंगे कि मेरी नेमतों और इनामात को देखो और महसूस करो और इनका शुक्र करो। अल्लाह अपना तारुफ, अपनी किबरियाई, अपनी ज़ात की पहचान और अपनी बड़ाई की पहचान करके ये सिखाएंगे कि मेरी बड़ाई का इतराफ करके, अपनी बड़ाई के डंकों से बच के, तकब्बुर से बच के आजी और इनकिसारी करो। बुनियादी तौर पर सूरा सबा का पैगाम जिक्र, शुक्र और तकब्बुर की नफी का पैगाम है। ये जान लीजिए कि दुनिया इम्तिहान का है। खलकल मौत वल हयाता, अल्लाह ने जिंदगी और मौत को क्यों तख्लीक किया था? इसलिए कि वो आजमाए, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो आजमाए कि तुम में से ज्यादा अच्छे अमल कौन करता है। तो लिहाजा दुनिया की इस इम्तिहान का और आजमाइश का में अल्लाह सुबहाना ताला के आजमाने के, वो जो कल हमने बात की ना, लबनुवन्नकुम, मैं तुम्हें आजमाऊंगा जरूर। अल्लाह कभी किसी को ज़रूरत से उसकी ख्वाहिश से ज़्यादा देकर आजमाता है, कभी ना देकर महरूम रख के आजमाता है, कभी ना देने के बाद देकर और कभी देने के बाद वापस लेकर आजमाता है, और यह आजमाइश के मुख्तलिफ पर्चे। ये भी मैं बताती चलूँ कि बहुत से लोग नेमतों के मिलने, नेमतों के छिनने को, तकलीफ़ों को, दुख को, बीमारी को, परेशानी को, मुश्किल को, माली, माशी, रूहानी, इन तकलीफ़ों को तो आजमाइश समझते हैं, लेकिन नेमतों के मिलने, खुशी और राहत को लोग आजमाइश नहीं समझते। याद रखिएगा, ये दोनों इम्तिहान के पर्चे हैं। खुशी भी इम्तिहान का पर्चा है, नेमतों का मिलना, राहतों का मिलना भी आजमाइश और इम्तिहान का पर्चा है, और गम और दुख और परेशानी और मुश्किलात और तकलीफ़ें भी अल्लाह की तरफ से इम्तिहान के पर्चे हैं। और ये भी बताती चलूँ कि वो पर्चा जिसके बारे में हल करने वाले को पता हो ना कि ये मेरा इम्तिहान है, उसमें तो शायद वो कामयाब हो जाता है, लेकिन वो पर्चा जिसके बारे में उसे पता ही ना हो कि ये भी मेरा इम्तिहान है, शायद उसमें नाकाम होने का इम्कान ज़्यादा होता है। तो ये याद रखिएगा, नेमतों का मिलना भी अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान और पर्चा है, कहीं हम नाकाम ना हो जाएं। मैं बसा औकात एक लाहे अमल जो कुरान हमें गाहे बगाहे सिखाता है, वो एक
पॉइंट्स की शक्ल में दे दिया करती हूँ। दीज ऑल पॉइंट्स आर स्कैटर्ड लाइक ऑल ओवर द कुरान। कहीं यकजा नहीं है कि जब तुम्हें दुख आए, गम आए, परेशानी आए तो क्या करो, या जब मैं तुम्हें नेमतें और राहतें और नेमतों से माला माल करूँ तो तुम क्या करो। कहीं यकजा करके एक जगह नहीं बताया गया, बट स्कैटर्ड इंटरस्पर्स्ड इन कुरान, कहीं एक चीज़ कहीं दूसरी चीज़। इन सब को जोड़ के अगर हम इन पर्चों को हल करने का तरीका बताएं तो आपको आज बता रही हूँ, आगे भी शायद दोहराती रहूंगी, कि जब अल्लाह सुभाना ताला की तरफ से कोई नेमत मिलती है, खुशी, राहत, कामयाबी, तरक्की, फतह मिलती है, तो करने के काम क्या है? सबसे पहले अल्लाह का जिक्र। हमें कुरान में भी आता है ना कि जब खुशखबरी की, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तरीका है कि जब कोई खुशखबरी मिलती है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, कि सब तारीफें उस अल्लाह की हैं, तो लिहाजा सबसे पहले तो जिक्र इलाही, खुशी के पर्चे में सबसे पहले जिक्र इलाही, उसके बाद वो जो नेमत मिली है उसकी नेमतों का शुक्र, शुक्र इलाही, और फिर उसके बाद सब्र करना है, आपे में रहना है, आउट ऑफ कंट्रोल होकर तकब्बुर नहीं करना, घुमंड नहीं करना, गरूर नहीं करना, और जबर और जुल्म पे नहीं उतरना। फिर वो नेमत के शुक्र का अमली तरीका क्या? दिल से शुक्र, जबान से शुक्र, और अमली शुक्र का तरीका ये कि वो नेमत आइंदा भी अल्लाह के अहकामात और हदूद के मुताबिक हलाल तरीके से हासिल करनी है। उस नेमत के चक्कर में पड़ के हराम की तरफ रजू नहीं करना। नेमत को हासिल करने के बाद अल्लाह की मर्जी और हदूद और कयूद और हलाल तरीके से इस्तेमाल करना है। और फिर उस नेमत के अमली शुक्र के अगले दो तरीके ये कि उस नेमत में से कुछ अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह के दीन और बंदों की खिदमत के लिए और जन्नत के हसूल के लिए खर्च करना है। और फिर नेमत और खुशी के मिलने पर आखिरी करने का एक अमल जो पर्चे को रब पसंद तरीके से हल करने के लिए लाजिम है, अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरह नसर में बताया है कि जब कामयाबी मिले तो क्या करना, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, जिक्र शुक्र करने के बाद वस्तग़फिर, इस्तग़फार करना। नेमतों और खुशियों और तरक्की के मौके पर इस्तग़फार क्यों करना? क्योंकि बसा औकात किसी दुनिया की नेमत को हासिल करने के कर में कभी कभी अल्लाह की नाफरमानी हो जाती है, कदूस से तजावुज हो जाता है, कभी कभी नेमत के मिलते सार दिल में हल्का सा तकब्बुर, घमंड और गर्रा आ जाता है, और नेमत के मिलने के बाद भी इम्कान होता है कि तकब्बुर भी रहे, और कभी इम्कान होता है कि ऐश में याद खुदा ना भूल जाए। तो इसलिए नेमत की हालत में इस्तग़फार और बख्शिश को तलब करने को मामूल रखना। गोया अगर फिर से लिस्ट मुकम्मल कर लीजिए, नेमत के पर्चे में जिक्र, शुक्र, तकब्बुर की नफी, नेमत को अमली शुक्र के तरीके से इस्तेमाल करना है, और फिर इस्तग़फार को अपना मामूल रखना है। इसी तरह जब दुख का, गम का, परेशानी का, मुसीबत का पर्चा आए तो उसको वो जिस्मानी है, माली है, रूहानी है, माशी है, सोशल, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक, व्हाटएवर फॉर्म ऑफ क्राइसिस, हल करने का तरीका क्या है? सबसे पहले फिर जिक्र। बहुत दफ़ा तकलीफ आती है तो लोग कहते हैं सब्र करो, सब्र करो। अरे नहीं नहीं, सब्र सबसे पहले ना इसकी ताकीद किया करें, ना करने की कोशिश किया करें। फौरन तो सब्र आता ही नहीं है, फौरन तो सब्र आता ही नहीं है। तकलीफ के आते सार सबसे पहले जिक्र करना, ये मैं अपनी तौजीह नहीं बता रही हूँ, अल्लाह ने कुरान में मोमिनों की सिफत बताई है सूरह बकरा में, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो गोया तकलीफ के आने पर सबसे पहले जिक्र। जिक्र होगा तो दिल को सकीना मिलेगा, शैतान की गंदगी और वसवसों से बचेगा, अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, तो कुछ दिल मुतमाइन हो जाएगा। दूसरा काम तकलीफ के पर्चे में शुक्र। आप कहेंगी अजीब है भाई, तकलीफ आई है, मुश्किल आई है, परेशानी आई है और ये शुक्र की बात कर रही है, मेरी एक टांग टूट गई है और ये मुझे शुक्र की ताकीद कर रही है। हाँ शुक्र करें, एक टांग टूट गई है, दूसरी सलामत है, हाथ पांव सलामत है, मेरे घुटने में दर्द है तो मैं शुक्र किस बात का करूं, अरे मेरा एक जोड़ दुख रहा है, मेरे जिस्म के पता नहीं कितने बाकी 100 जोड़ दुरुस्त हैं, शुगर डायग्नोज हो गई है तो शुक्र करें, शुगर हुई है, ब्लड प्रेशर नहीं हुआ, ऑटो इम्यून डिजीजेस नहीं हुई, हेपेटाइटिस नहीं हुआ, टीबी नहीं हुआ, कैंसर नहीं हुआ, शुक्र करें। तकलीफ के आने पर भी शुक्र करें, कार का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी स्मैश अप हो गई है, शुक्र किस बात का करें, अरे शुक्र करें गाड़ी स्मैश अप हो गई है, मेरा जवान बेटा स्कैश निकल आया। हमेशा शुक्र के पहलू मौजूद होते हैं। तो तकलीफ और गम के मौके पर करने का काम पहला जिक्र है और फिर दूसरा शुक्र है।
ये दोनों करेंगे तो दिल को जरा हौसला होगा, ढारिस होगी, हिम्मत होगी, कुछ इत्मीनान कल्ब और सुकून होगा, फिर सबर आसान होगा। तीसरे मरहले पर फिर सबर करें, अल्लाह की रजा पर जम जाएं, अल्लाह की बंदगी पर डट जाएं, अपने नफ्स को घबराहट और परेशानी से रोक लें, सबर करें। लेकिन सबर करने के बाद उस तकलीफ को जायज़ और हलाल तरीके से दूर करने के लिए सही करें, कोशिश करें, माल वक्त सलाहियतें लगाएं जायज़ और हलाल तरीके से तकलीफ को दूर करने के लिए, और तकलीफ को दूर करने और टालने के लिए झोली भी फैलाएं, दवा भी करें, सही भी करें और दुआ भी करें। और ये सब कुछ करने के बाद अल्लाह पर तवक्कुल करें, राजी बरजा रहें, ये याद रखें कि वो हकीम है, उसके हुक्म से आई है, उसके हुक्म से जाएगी, और उस हकीम के हुक्म से आई है वो समी और बसीर देख रहा है, जान रहा है, हकीम के हुक्म से आई है कोई ना कोई खैर और हिकमत ज़रूर होगी, राजी बरजा करके तवक्कुल करके रहे। और तकलीफ आई है, करने का आखिरी काम है ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, जो हज़रत अय्यूब ने किया, जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने किया, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किया, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस्तग़फ़ार को तकलीफ़ में इस्तग़फ़ार को अपने लिए लाजिम कर लेता है, अल्लाह उसके दिल को सकीना और इत्मीनान देता है, उसके लिए हर मुश्किल से निजात का ज़रिया बनाता है और रिस्क उसको वहाँ से देता है जहाँ से उसको उम्मीद भी ना हो। तो ये लाजिम कर लीजिए इस्तग़फ़ार, ये जान लीजिए कि ये तकलीफ़ आई है तो मेरे हाथों की लाई हुई है, मैंने क्या गलत कर दिया, मैंने क्या कमी कोताही कर दी कि रब ने नाराज़ होकर मुझे मुब्तलाए तकलीफ़ कर दिया, इस्तग़फ़ार। और ये मैं बात हमेशा कहती हूँ कि जब तकलीफ़ में दिल नरम है और अपने गिरेबान में झांकेंगे तो इतनी कमियाँ और कोताहियाँ नज़र आएंगी कि समझ नहीं आएगी कि ये तकलीफ़ किस गुनाह और किस सरकशी की वजह से आई है। किसी एक को आइडेंटिफाई और पिकआउट कर लीजिए, इस्तग़फ़ार करें, इस्लाह का वादा करें, इंशाल्लाह ये तकलीफ़ खैर व बरकत का ज़रिया बन जाएगी, ये तकलीफ़ ज़हमत नहीं, टलेगी तो अपने वक्त से, लेकिन मुझे मेरे एक गुनाह से निजात पाने में कामयाब कर देगी। तो ये है दुख के पर्चे को हल करने का तरीका, पॉइंट्स लिख लीजिए, पहले जिक्र, फिर शुक्र, फिर सब्र, फिर मेहनत और सही उसको दूर करने और टालने की, फिर दुआ और काजत रवाई, फिर तवक्कुल और कनात और राजी बरजा रहकर अपने गरेबान में झांक के इस्तग़फ़ार, ताकि ये तकलीफ़ मेरी इस्लाह का ज़रिया बन के, ये तकलीफ़ रहमत ज़हमत नहीं मेरे लिए रहमत बन जाए। अल्लाह हमें रब पसंद तरीके से पर्चे हल करने और आखरत में फलाह पाने वालों की सफ़ में शामिल होने वाला खुशनसीब बना दे। अब यही रुदाद सूरह सबा की रुदाद है, जिक्र और शुक्र की रुदाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। ये वो कलमा जो बुनियादी तौर पर कौन सी तरबियतें करता है, जिक्र, शुक्र, सबर और तकब्बुर की नफ़ी, और यही मजमून है सूरह सबा का। अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ़ें उस खुदा के लिए हैं जो आसमान और ज़मीन की हर चीज़ का मालिक है, और आखरत में भी उसी के लिए हम्द है, वो दाना भी है, बाखबर भी है, और जो कुछ ज़मीन में जाता है और जो कुछ उससे निकलता है और जो कुछ आसमान से उतरता है और जो कुछ उसमें चढ़ता है, वो हर चीज़ को जानता है, वो गफूर और रहीम है। अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहे, जो कुछ ज़मीन से निकलता और दाखिल होता है, ज़मीन में दाखिल क्या होता है, ज़मीन में पानी एब्ज़ॉर्ब हो जाता है, ज़मीन के अंदर बहुत से नदियाँ नाले अंडर वाटर चलते हैं, बीज अंदर जाते हैं, हशातुल अर्ज, चींटियाँ, कीड़े मकौड़े, सांप, ये सब कुछ अपनी बिलों के अंदर दाखिल होते हैं, और फिर बहुत से ख़जाने लोग जो हैं वो दफन कर देते हैं। अल्लाह सब को जानता है। ज़मीन में से निकलता क्या है, ज़मीन के अंदर से छोटे छोटे पानी के फवारे, आबशार ने झरने निकलते हैं, हॉट वाटर स्प्रिंग्स निकलती हैं, और फिर ज़मीन के अंदर जाने वाले बीजों में से नीचे तो जड़ें जाती हैं, ऊपर उसकी छोटी छोटी कोंपलें निकलती हैं जो खूबसूरत जो हैं वो दरख्त बन जाती हैं, और फिर ज़मीन में से ज़मीन के अंदर बहुत से मुर्दे जाते भी हैं और बहुत से निकलते भी हैं, और फिर ज़मीन के अंदर बहुत से राज दफन होते हैं, और ज़मीन के अंदर से बहुत सी
मादनियात निकलती हैं, बहुत से दफीने और बहुत से खजाने निकाले और दफनाए जाते हैं। आसमान से उतरता और चढ़ता क्या है? आसमान से उतरती हैं हवाएं, उतरती हैं बिजली, कड़क सायका उतरता है, बारिश उतरती है, ओले और जो है बर्फबारियाँ उतरती हैं आसमान से, अल्लाह की रहमतों लेकर, बरकतें लेकर, अहकामात लेकर और फैसले लेकर फरिश्ते उतरते हैं और फिर अल्लाह की रहमतें और बरकतें उतरती हैं। अल्लाह के फरिश्ते खातिमुन नबीयीन तक अल्लाह की वही और उसके अहकामात लेकर उतरते थे। और फिर ज़मीन से ऊपर चढ़ता क्या है? पानी के बुखारात चढ़ते हैं, हवाएं चढ़ती हैं, परिंदे ऊपर चढ़ते उतरते हैं, फिर हमारी दुआएं चढ़ती हैं, हमारी रूहें इंसानों की, फौत होने वालों की चढ़ती हैं और फिर आमाल ऊपर चढ़ते हैं। अल्लाह सुबहाना ताला फरमाता है, जो सब ज़मीन से निकलता, जो सब ज़मीन में जाता, जो सब आसमान में चढ़ता, जो सब आसमान से उतरता, वो सब जानता है, लेकिन फिर भी वो गफूर रहीम है। क्यों कहा गया गफूर रहीम है? इसलिए कि उसको पता है कि उसके हुक्म से उसके फायदे, इंसानों के फायदे के लिए क्या क्या कुछ जमीन से जा रहा है और इंसान जमीन में से क्या क्या दफीने, क्या क्या खजाने, क्या क्या पानी के अबशारों से फायदे उठा रहे, क्या क्या मादनियात को एक्सप्लॉइट कर रहे और मिनरल्स निकाल रहे, और कैसे सोने चांदी के ढेर और खजाने निकाल रहे, और कैसी रहमतें अल्लाह के ऊपर से उतर रही हैं और कैसे अहकामात अल्लाह ने ऊपर से उतारे हैं। लेकिन उसके बावजूद जो तुम्हारे आमाल ऊपर जाते हैं, वो उनको सारी चीजें एक्सप्लॉइट, यूज, उनके एडवांटेजेस उठाने के बावजूद जो तुम अपने आमाल और रवैये ऊपर आसमान में भेजते हो, वो है बड़ा गफूर रहीम के बाद अब तक उसने बनाई हुई है। रब्बे फिर वरहम वांता खैरुर राहिमीन। मुनकरीन कहते हैं, क्या बात है, कयामत नहीं आ रही? कहो कसम है मेरे आलिमुल गैब परवरदिगार की, वो तुम पर आके रहेगी। उससे ज़रा बराबर कोई चीज़ ना आसमानों में छुपी है और ना ज़मीन में, ना ज़र्रे से बड़ी ना उससे छोटी, सब एक नुमायाँ दफ्तर में है। यह कयामत इसलिए आएगी कि जजा दे अल्लाह उन लोगों को जो ईमान लाएँ और नेक अमल कर रहे हैं, उनके लिए बख्शिश और रिज़्क़ करीम है। और जिन लोगों ने हमारी आयात को नीचा दिखाने के लिए ज़ोर दिया, उनके लिए बदतरीन किस्म का दर्दनाक अज़ाब है। इल्म रखने वाले खूब जानते हैं कि जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया है, वो सरासर हक है और खुदा अजीज़ व हमीद का रास्ता दिखाता है। मुनकरीन लोगों से कहते हैं, हम तुम्हें बताएं कैसा शख्स जो खबर देता है कि जब तुम्हारे जिस्म का ज़र्रा ज़र्रा मुंतशिर हो जाएगा, उस वक्त तुम नए सिरे से पैदा किए जाओगे। ना मालूम ये शख्स अल्लाह के नाम से झूठ घटता है या उसे जुनून हो गया। नहीं, बल्कि जो लोग आखरत को नहीं मानते वो अजाब में मुब्तला होने वाले हैं, वही बुरी तरह भयके हुए हैं। क्या उन्होंने कभी आसमान को नहीं देखा जो उन्हें आगे और पीछे से घेरे हुए? हम चाहें तो उन्हें ज़मीन में धंसा दें या आसमान के कुछ टुकड़े उन पर गिरा दें। दर हकीकत इसमें निशानी है हर उस बंदे के लिए जो खुदा की तरफ रजू करने वाला है। सूरा सबा में बुनियादी तौर पर हर हाल में अल्लाह की तरफ रजू करने का पैगाम और नमूने दिखाए गए। अल्लाह की तरफ रजू करने का क्या क्या अंदाज है, वही जो मैंने अभी आपको शुरू में बताया। अल्लाह की तरफ जब तकलीफ का पर्चा आता है तो जिक्र, शुक्र, तवक्कुल, सबर, हाजत रवाई और इस्तग़फ़ार करके अल्लाह की तरफ तकलीफ़ की हालत में रजू करना है। जब नेमत, खुशी, खुशहाली मिले तो भी जिक्र, शुक्र, तकब्बुर की नफ़ी, अमली शुक्र और इस्तग़फ़ार करके रब की तरफ रजू करना है। जब कोई गलती, कोई कमी, कोई कोताही हो जाए तो फिर क्या करना है? तौबा और इस्तग़फ़ार करके, इस्लाह का वादा करके, अल्लाह की तरफ कैसी तौबा, तौबतुन नसूह करके अल्लाह की तरफ रुजू करना है। जब ज़िंदगी में किसी चीज़ का फ़ैसला करना है, कोई रहनुमाई, कोई गाइडेंस चाहिए, तो कुरान और हदीस को पढ़ के, उसके अहकामात, हलाल और हराम और हदूद को पढ़ के उसकी तरफ रजू करना है। और जब कोई हाजत आ जाए, जब कोई ज़रूरत आ जाए, जब कोई तमन्ना आ जाए, तो झोली फैला के अल्लाह के हजूर दुआ करके रजू करना है। हर हाल में अल्लाह ही की तरफ रजू करना है, खुशी में भी, गमी में भी, रहनुमाई के लिए भी, हाजत रवाई के लिए भी और गुनाहों की बख्शिश के लिए भी। अब सूरा सबा हम
हमें बताएगी कि कैसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ज़िक्र और शुक्र के साथ रजू किया और एक पूरी कौम सबा ने नशुक्री और ज़िक्र की कमी का रवैया अपनाया। रजू करने वालों का हाल भी दिखाया जाएगा और ना रजू करने वालों ने पर्चे जैसे हल किए उनका अंजाम भी बताया जाएगा। हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपने हाथ से बड़ा फजल अता किया। मैंने आपको पहले भी बहुत दफ़ा बताया ना कि ये जो बाप बेटा है हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, इनकी रुदात तो ना पूरी की पूरी रजू इल्लाह और ज़िक्र और शुक्र की रुदात है। हमने हुक्म दिया कि है पहाड़ों उसके साथ हम आहंगी करो और यही हुक्म हमने परिंदों को दिया था। पीछे भी मैंने बताया था ना कि अल्लाह ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बड़ी खूबसूरत आवाज़ और खुशलहानी दी थी और वो कैसे रजू करते थे, शुक्र कैसे करते थे अमली तरीके से हर वक्त उस खूबसूरत आवाज़ से अल्लाह की हमदो सना। तो फिर अल्लाह ने क्या किया था, ला इन शकर तुम ला अजीदन्ना कुम, शुक्र करोगे तो मैं और दूंगा। अल्लाह ने ज़बूर दे दी थी जिसमें हमदिया मंजूम तराने थे, फिर वो और ही ज़्यादा ज़बूर पढ़ते थे और हमदो सना करते थे। फिर अल्लाह सुभाना ताला ने परिंदों को और पहाड़ों को और शुक्र के बाद नवाज दिया। हमने लोहे को उसके लिए नरम कर दिया इस हदायत के साथ के जिरह बना और इनके ठीक ठीक हल्के अंदाजे पर रख। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के तवस्सुत से इंसानियत को लोहे के ज़रिए सनत का तरीका सिखाया गया, जो मैंने आपको कल बताया था कि कुछ नबियों के ज़रिए कुछ ईजादात वही के ज़रिए बताई गई थी। लोहे के हवाले से जो ये कहा जा रहा है कि उनके लिए लोहे को नरम कर दिया गया, इसकी तफसीर मुफस्सरीन दो हवालों से बताते हैं। एक तो ये कि अल्लाह सुभाना ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को गरम करके भट्टी में डाल के लोहे को पिघलाने का तरीका सिखाया और उसके ज़रिए ज़िरे बनाने का फ़न सिखाया। और दूसरा मामला कुछ मुफस्सरीन बताते हैं कि अल्लाह सुभाना ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में ये मोजज़ा रख दिया कि जब वो लोहे को हाथ में लेते थे तो वो नरम हो जाता था। अब असल बात इसके पीछे जो वाक़या आता है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बहुत बड़ी हकूमत तो मिली थी, फ़लस्तीन की हकूमत और ओहदा तो मिला था, इंशाल्लाह रुदात हम सूरह आल इमरान में और सूरह बकरा में वजाहत से पढ़ेंगे। लेकिन ये कि वो जो हकूमत मिली थी उसके बावजूद वो अपने ज़रिया माश के लिए अल्लाह सुबहाना ताला से रिज़्क हलाल की दुआ करते थे, तो फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने रिज़्क हलाल की दुआ के लिए और उनकी मेहनत की बरकत के लिए उनको ये लोहे के ज़रिए ज़रा साजी का इल्म और फ़न और हुनर सिखा दिया। याद रखिएगा, जो रिज़्क हलाल के हसूल के लिए कोई इल्म और फ़न और हुनर मांगेगा, अल्लाह उसकी मदद भी करता है, उसकी रहनुमाई भी करता है, उसकी कोशिशों काविशों में बरकतें भी अता करता है और उसको रिज़्क़े हलाल अता भी करता है। अल्लाहुम्मक्फिनी अन हलालिका अन हरामिक व अग्निनी बिफ़द्लिका अम्मन सिवाक। अल्लाह ने कहा जब मैंने तुम्हें ये सब कुछ दिया है तो फिर क्या करो, वामिलु सालिहन, नेक अमल करो, जो कुछ तुम कर रहे हो ना उसको मैं देख रहा हूँ। सुलेमान अलैहिस्सलाम ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पैरों का जो थे इनके नायब बने जानशीन और उसके बाद खिलाफत और हुकूमत मिली और उससे बड़ी रियासत हो गई। अब हज़रत दाऊद सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो इतनी बड़ी हुकूमत ओदा रियासत थी तो वो पूरी सदाकत अमानत और अदल के साथ काम करते थे और सारी अपनी जो ज़मीन का टुकड़ा इनकी हुकूमत में वो बहुत ज्यादा निगरानी करते थे। तो अल्लाह ने लाइन शकर तुम के बदले में अजीदन्नकुम के लिए क्या किया, अल्लाह ने हवा कोई मुसख़र कर दिया। सुबह के वक्त उसका चलना एक महीने की रात तक और शाम के वक्त उसका चलना एक महीने की रात तक था। असल में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब अपनी रियासत की निगरानी और उसकी सुपरविज़न के लिए सफ़र करते थे तो बड़े बड़े उनके बहरी अड्डे थे, तो जब सफ़र करते थे तो अल्लाह ने मदद ऐसे की कि हवा जिस तरफ इन्होंने सफ़र करना होता था उसी तरफ हवा चलती थी और इतनी तेज़ होती थी कि इनके बादबान भर जाते थे और बहुत ही तेज़ रफ्तारी से अल्लाह ने इनका काम आसान कर दिया। हमने उसके लिए पिघले हुए तांबे का इल्म हज़रत सुलेमान के ज़रिए दिया गया था और ऐसे जिन उसके ताबे कर दिए जो रब के हुक्म से उसके आगे पीछे काम करते थे, उनमें से जो हमारे हुक्म से सरताबी करता था उनको हम भड़कती हुई आग का मज़ा चखाते थे। वो इसलिए उसके लिए बनाते थे जो वो चाहता था। और क्या बनाते थे, महारीब, ऊँची ऊँची इमारतें और बड़े बड़े महलात और कसर।
हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कब्ज़े में जो जिन्नात थे, ये बड़े बड़े महलात क्यों बनाए जाते थे? ये कोई दिखावे और नमूदो नुमाइश के लिए या रिया या एग्जिबिशन एंड डेमोंस्ट्रेशन ऑफ वेल्थ एंड पावर एंड अथॉरिटी के लिए नहीं था, और ना ही ये तकब्बुर के चर्चे और डंके बजाने के लिए था, और ना ही ये एरोगेंस के लिए था। ये किस लिए बड़े बड़े महल थे? इस्लाम की कुव्वत और इस्लाम की ताकत की शोहरत और तारुफ के लिए। और फिर ये बड़ी बड़ी इमारतें इसलिए बनाई जाती थी कि ये जगह थी, प्रोवाइड की जाती थी अपने दीन की तालीमात को सीखने सिखाने, तालीम तदरीस तबलीग के मराकज के लिए, यतीमों गरीबों मस्कीनों मोहताजों के ठिकाने देने के लिए, मुजाहिदों को और जिहादी तंजीमों को लॉन्च करने और जिहादी मशकें सिखाने के लिए। तो इसलिए ये बड़ी बड़ी इमारतें बड़े मुस्बित और पॉजिटिव तरीके से बनाई जाती थी। और क्या? वह तमासील, तमासील मिसल से है और इससे मुराद मूर्तियां और तस्वीरें हैं। ये बात बताने और समझाने से पहले मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊंगी, जिसका मैंने लहवल हदीस में भी कुछ हल्का सा तस्करा किया, कि हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये दोनों बाप बेटे को बनी इसराइल ने भी और कुछ और कौमों ने भी कुछ गलत कॉन्सेप्ट्स के लिए इनके कुछ कामों को जवाज बनाया, हालांकि ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है कौन से कामों के लिए जवाज बनाया गया। एक तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के खुशलहानी से तस्बीह करने को गाने और बजाने का जवाज बनाया गया, दूसरा उनके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महलात में तमासील के ज़रिए मुसव्वरी और घरों में आराइश और तज़य्युन करने के लिए तस्वीरों और मुसव्वरी का जवाज़ बनाया गया, इसी तरह हज़रत सुलेमान के कब्ज़े में जो जिन्नात थे इसके ज़रिए जादू का जवाज़ बनाया गया, और हज़रत सुलेमान जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के जानशीन बाप जो बेटे का जानशीन हुआ था इसको निज़ाम हकूमत में बादशाहत और मलूकियत का जवाज बनाया गया, हालांकि इनमें से कोई भी दुरुस्त नहीं था। मौसीकी के हवाले से देखा जाए तो मैंने अभी आपको ये बताया कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब खुशलहानी के साथ पढ़ते थे तो वो अल्लाह की तस्बीह और ज़बूर की आयात पढ़ते थे, और उसमें किसी किस्म के कोई मौसीकी के आलात नहीं है। इससे गाने बजाने का जवाज़ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब और सुन्नत नहीं बनाई जा सकती। बनी इसराइल जादू और टूने और कहानतें करते थे और जिन्नात के ज़रिए करते थे, और वो ये कहते थे कि हमारे एक नबी अगर उनके कब्ज़े में जिन्नात थे और वो जिन्नात से काम करवाते थे तो अगर हम जिन्नात को काबू करके काम करते हैं तो वो कौन सा गुनाह है। हालाँकि अल्लाह ने सूरह बकरा में वाज़ तौर पर सुलेमान अलैहिस्सलाम की बिरात कर दी, वमा कफरा सुलेमान, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कब्ज़े में जो जिन्नात थे उनकी अपनी मर्जी और अपने हुक्म और अपने इख्तियार और अपने अमलियात से नहीं थे, ये अल्लाह के हुक्म से थे। और फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इन जिन्नों से जो काम करते थे वो तो सारे का सारा मुस्बित और पॉजिटिव और प्रोडक्टिव था। जादूगर अपने गंदे आमाल के साथ और अमलियात के साथ जिन्नात को काबू करते हैं, और सारे काम जो हैं वो फितने और फसाद के और बिगाड़ के और नेगेटिव और मनफी काम करते हैं, तो गोया इनका वो काम जो है वो जिन्नात का जवाज नहीं बनाया जा सकता। और इसी तरह अगर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानशीन हुए थे और खिलाफत हुकूमत उनको मिली थी तो ये मलूकियत का जवाज हरगिज़ नहीं है, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम दोनों नबी थे और इनको मलूकियत की बुनियाद पर हुकूमत नहीं मिली थी। इससे कहीं भी मलूकियत का तसव्वुर नहीं मिलता। इस्लाम का निज़ाम हुकूमत बहर कैफ खिलाफत ही पर असल निज़ाम कायम रखेगा, और यही शरीयत का मिजाज है। और यहाँ पर जो तमासील का तसव्वुर बताया जा रहा है तो ये याद रखिएगा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के महल और उन महारीब और उन कसरात के अंदर जो तमासील या जो तस्वीरें थीं वो लिविंग थिंग्स या ज़ीरू चीज़ों की नहीं थी, वो नॉन लिविंग और गैर ज़ीरू चीज़ों की थी, जैसे पहाड़ों के मनाजिर, कुदरती नेचुरल सीनरीज, कोई झरने, कोई दरिया, कोई सूरज तलू होता हुआ, कोई गरूब होता हुआ सूरज, कोई फल, कोई फूल, ये नॉन लिविंग चीज़ों की तस्वीरें थी जो इमारतों को और उस महल को देखने वालों को फितरत के करीब करने या मनाजिर को खूबसूरती से दिखाने के लिए या हुसन में इजाफा करने या मुजयन करने के लिए की जाती थी। ज़ीरू चीज़ों की तस्वीरें बनाने का जवाज़ हरगिज़ हज़रत सुलेमान के तमासील से नहीं मिलता। और वैसे तस्वीर और मुसव्वरी के लिए वाज़े तौर पर हदीस मौजूद है, सही हदीस के अल्फाज हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला फरमाता है
कि ये लोग उस शख्स से बढ़ के जालिम कौन होगा जो मेरी तख्लीक के मानिन तख्लीक की कोशिश करते हैं, ये शख्स एक दाना ये एक चींटी तो बना के दिखाएं। अल्लाह सुबहाना ताला को गुस्सा आता है जब अल्लाह की मखलूक की तरह, जीरो मखलूक की तरह कोई लोग चीज़ तख्लीक करते हैं। और फतेह मक्का के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया था कि तुम में से कौन है वो शख्स जो वो जाए कोई तस्वीर ना ऐसी छोड़े जिसको वो फाड़ ना दे, कोई कबर ना छोड़े जिसे हमवार ना कर दे, और कोई बुत ना छोड़े यानी मूर्ति ना छोड़े जिसे वो तोड़ ना दे। और हज़रत अली गए थे और सारी तस्वीरों को मिटा दिया गया था और कब्रों को हमवार करके बुतों को तोड़ दिया गया था। अब फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि जो मुसव्विर हैं, जो तस्वीरें लिविंग थिंग्स की तस्वीरें और स्कल्पचर्स और ये सब कुछ मूर्तियां बनाते हैं, कयामत के दिन उनसे कहा जाएगा कि इसको बनाओ और अब इसमें रूप फोंको और इसमें जान डालो और ये मुकर्रर रिपीटेड अजाब की शक्ल में दिया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में वो वाक्या भी आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर से वापस तशरीफ लाए तो जैसे बीवियां जो हैं वो शोहरों के आने से पहले घर को कुछ थोड़ा सा सजाती संवारती हैं, तो हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने वो दीवार के ऊपर एक रेशमी पर्दा जिसमें घोड़े की तस्वीर थी आपने उसको फाड़ के फेंक दिया था। एक जगह आता है कि हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एक तकिया जिसके ऊपर किसी जानवर की तस्वीर थी, यहाँ पर भी घोड़ों का जिक्र आता है, आपने उसको उतारने का हुक्म दे दिया था। आप सफर के बाद सबसे पहले मस्जिद नबी में नफल और फिर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर नॉर्मली तशरीफ ले जाते थे सफर के बाद, आप आए तो उनके घर के बाहर एक पर्दा लगा था जिस पर तस्वीर थी, आप मिले बगैर वापस आ गए। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को जब पता चला कि वालिद मोहतरम आए और मुझसे मुलाकात किए बगैर वापस चले गए हैं तो जाहिर खफकी का पता चला, भागती भी गई, पूछा, पर्दे का जिक्र आया, उन्होंने पर्दा फाड़ के फेंक दिया। तो लिहाजा ये तस्वीरें चाहे कपड़ों पर हैं चाहे दीवारों के ऊपर आजमाई लगाई गई हैं, हमारे घरों को तो हमने आजकल आर्ट गैलरीज बना ली है, और सबसे बढ़ के अपनी जवान साल बेटियों और बहुओं की तस्वीरें लगा के अपने घरों को आर्ट गैलरीज बना ली है। तस्वीर तो किसी चिड़िया या जीरो की लगाने का तसव्वुर नहीं है, अपनी दुल्हन बनी हुई बेटी और अपनी दुल्हन बनी हुई सजी हुई बेटी की तस्वीर को अपनी दीवारों के ऊपर लगाकर, वहीं जहां बिजली वाला भी काम करने आता है, वहीं जहां से प्लम्बर भी गुजरता है, वहीं जहां पर आए लोग भी आकर बैठते, अपने घरों को पकड़ के आर्ट गैलरियां बना दिया और अपनी जवानी की तस्वीरें लगा लगा के लोगों को दिखा दी, इस्लाम का तरीकाकार नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस घर में तस्वीर हो और जिस घर में कुत्ता हो वहां पे रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। और वाकया भी मौजूद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राइल ने वादा किया था कि वो उनसे मुलाकात करने के लिए आएंगे, लेकिन हज़रत जिब्राइल आप किसी के घर तशरीफ ले गए और आप वहां पे मुंतजर थे कि आपकी मुलाकात के लिए हज़रत जिब्राइल वक्त पे तशरीफ लाएंगे, लेकिन हज़रत जिब्राइल अपने वादे के वक्त पे तशरीफ नहीं लाए। आप जब उस घर से निकले तो हज़रत जिब्राइल तशरीफ लाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताखीर की वजह पूछी तो हज़रत जिब्राइल ने फरमाया हम उस घर में नहीं आते जहाँ तस्वीर और कुत्ता हो। तो लिहाजा ये वो तसव्वुर है तस्वीरों का जिसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तमासील से जवाब नहीं निकाला जा सकता। और वो क्या बनाते थे, बड़े बड़े हौज जैसी देगें, अपने जगह से ना हटने वाली ये बड़ी बड़ी देगें जो है ना, ये कोई बड़ी बड़ी दावतें होस्ट करने के लिए नहीं होती थी अपने अपनी सब वो जो है बड़ाई के तकब्बुर या रिया और एग्जिबिशन के लिए, और ना ही ये कोई इसराफ था। ये तो मुजाहिदों को खाना खिलाया जाता था, मुबल्लिगीन और मुअल्लिमीन को खाना खिलाया जाता था, और भूखों और प्यासों यतीमों और मोहताजों के लिए लंगर लगाए जाते थे। अल्लाह ने फरमाया ए आले दाऊद, अब पता चला दोनों बाप और बेटे का हर हर हाल में जिक्र और शुक्र से अल्लाह की तरफ रुजू करने का तरीका। ए आले दाऊद अमल करो शुक्र के तरीके पर, मेरे बंदों में कम ही शुक्र गुजार होते हैं। अल्लाहुम्मा जाअलनी सबूरन व जाअलनी शकूरा, रब्बी आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। फिर जब सुलेमान अलैहिस्सलाम पर हमने मौत का फैसला नाफिज कर दिया तो जिनों को उसकी मौत का पता देने वाली कोई चीज़ उस घुन के सिवा नहीं थी जो उसके असा को खा रहा था। इस तरह जब सुलेमान अलैहिस्सलाम गिर पड़े तो जिनों पर यह बात खुल गई कि अगर वो गैब के जानने वाले होते तो इस जिल्लत के अजाब में हरगिज़ मुब्तला ना होते। अब जनाब ये क्या रुदात थी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कब्ज़े में जिन्नात महल बनाते थे, तमासील बनाते थे, देगे बनाते थे, पकाते थे, सब कुछ होता था, लेकिन इसके बावजूद ज़ाहिर जिन है उनकी तो सलाहियत जिस्मानी बहुत ज़्यादा है, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कब्ज़े के जिन्नात से फिर बैतुल मक़दस हैकले सुलेमानी की तामीर का सिलसिला शुरू किया।
और ज़ाहिर है इनके मातहत थे तो इनकी सुपरविजन और इनकी चेकिंग और सर्विलेंस भी करते थे। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बड़ा खूबसूरत सा चेकिंग का तरीका बनाया कि उधर जिन्नात जो हैं वो हैकल की तामीर कर रहे होते थे और उधर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इनकी सुपरविजन के लिए अपना शीशे का एक इबादत खाना बना लिया। ये शीशे का इबादत खाना ट्रांसपेरेंट ग्लास का था, उससे उनको काम करते हुए लोग नज़र भी आते थे जिन्नात, और उनकी सुपरविजन और चेकिंग भी हो जाती थी और साथ के साथ अपनी इबादत और अपना जिक्र और तस्बीह भी कर लेते थे। उस शीशे के इबादत खाने में कोई शोर और खलल अंदाज भी नहीं होता था और साथ साथ निगरानी भी होती रहती थी। याद रखिएगा, जो मैंने आपको कल जिक्र इलाही का तरीका बताया था वो यही था। ये नहीं था कि अपने काम काज धंधे छोड़कर लंबे लंबे वजीफे किए जाए, नहीं नहीं मोमिन के हाथ पांव निगाह जिस्म का एक एक हिस्सा अल्लाह और अल्लाह के बंदों के हकूक अदा करने में मसरूफ़े अमल होता है, और हाँ जबान एट द सेम टाइम कंकरेंटली जिक्र इलाही में मसरूफ़ होती है। ये है जिक्र का सही तरीका। अब इसी हालत में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शीशे के इबादत खाने में बैठे उनकी निगरानी कर रहे थे कि अल्लाह का हुक्म हुआ, मलिकुल मौत आया, क्योंकि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, और फिर जब मौत का वक़्त है इस जात अहदुहुमुल मौत तवफ्फतु रुसुलुना वहुम ला युफरितून, वो तो फौत होना ही होना है। अब जनाब जब मलिकुल मौत अपना काम कर गया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फौत हो गए तो वो एक असा और लाठी पर टेक लगाकर अपनी कुर्सी पर बैठे थे। अब उस टेक की वजह से उनका जिस्म जो है वो गिरा नहीं, और वो सारे के सारे जिन्नात जिनकी सुपरविजन की जा रही थी वो समझ रहे थे कि हमारे आका अभी जिंदा और हयात है और हमारी निगरानी कर रहे हैं, हालांकि वो फौत हो चुके थे। और फिर जब असा ने घुन ने असा को खाया और वो असा गिरा और फिर हजरत सुलेमान का जिस्म गिरा तो फिर जिनों को पता चला कि आका फौत हो चुके हैं और हम आजाद हो चुके हैं। ये जिन हैं, इनको अपने आंखों के सामने की रुदात की हकीकत का पता नहीं चल रहा था, जिनसे लोग आज गैब का इल्म मंसूब करते फिरते हैं। गैब अल्लाह के अलावा और किसी के पास नहीं। आलिमुल गैब भी अल्लाह, अल्लामुल गयूब भी अल्लाह। शाकिर और जाकिर बाप और बेटे के बाद एक नाशुकरी कौम की रुदात, कौम सबा की रुदात। सबा के लिए उनके मस्कन में एक निशानी मौजूद है। कौम सबा की रुदात, पहले मुख्तसरन अगर उनके हालात और रुदाद आपको बता दूं, ये जनूबी अरब की एक बहुत तरक्की याफ्ता कौम थी। जनूबी सदरन अरब की, जजीरतुल अरब के सदरन एरिया की एक बहुत वेल डेवलप्ड, एक बहुत मालदार, एक बहुत मुतमद्दिन, एक बहुत रिफाइंड कल्चर्ड और बहुत सिविलाइज्ड कौम थी। और अल्लाह सुबहाना ताला ने इसको नेमतों से माला माल कर रखा था। इनके पास हर किस्म के वसाइल और असबाब रिज़्क़ के मौजूद थे। एग्रीकल्चर और ज़राअत के लिए इनकी ज़मीन बहुत ज़रखेज़ थी, सोना उगलने वाली ज़मीन थी। यहाँ जो अल्लाह कह रहा ना, दाएं बाएं बाग, हर तरफ खेतियाँ, हर तरफ बाग लहलाते थे। ज़मीन बहुत ज़रखेज़ थी, और सिर्फ ज़मीन ही ज़रखेज़ नहीं थी, इनकी ज़मीन जो है ना वो एक जजीरा नुमा थी और तीन तरफ इनके समुंदर था, और इस समुंदर से इन ज़मीन के अंदर, इनकी ज़मीन और इनकी बस्ती के अंदर दरिया बहते थे, और इन दरियाओं से अल्लाह सुबहाना ताला ने इनको नहरों का एक जाल बिछाने का फ़न और हुनर सिखाया था। गोया वन ऑफ द बेस्ट इरीगेशन सिस्टम्स और बेहतरीन आबपाशी का निज़ाम। और फिर इन नहरों पर अल्लाह के हुक्म, अल्लाह के दिए हुए इल्म और फ़न से इन दरियाओं पर उन्होंने बंद भी बना लिए थे, और इनका सबसे बड़ा बंद जो था वो बंदे सद्दे मारिब था। सद कहते हैं रुकावट को, तो सद्दे मारिब इनका बहुत बड़ा डैम था। बहुत से डैम है, नहरी निज़ाम है, दरिया है, समुंदर है, सब कुछ है, और सोना उगलने वाली ज़मीन है। इनको दार चीनी के, इलायची के, संदल के बागात थे, और महक उठती थी इनके बागात से। ये इनकी ज़रात और खेती बाड़ी का निज़ाम था।
फिर इनकी तिजारत और इनकी ट्रेड, ये तिजारती शाहराहें बर्री और बहरी अड्डे दोनों इनके पास मौजूद थे, और बर्री और बहरी अड्डों की वजह से ये समुद्रों में सफ़र करते थे, ये ज़मीन के इलाकों पे सफ़र करते थे, मशरिक और मगरिब की तरफ जाते थे, इंडोनेशिया तक इनके सफ़र और इनके रशिया तक, रूस तक और हिंदुस्तान तक इनके सफ़रों का और मालाबार तक इनके सफ़रों का तذکرہ मौजूद है। और ये अपनी स्पाइसेस जो हैं वो ले जाते थे और ये स्पाइसेस उन लोगों के साथ जाके सौदा करके अपनी ज़रूरियात का ढेर सारा सामान लाते थे और बहुत माल कमाते थे और तरक्की इनकी तजारत में बहुत ज़्यादा थी। और फिर इसके अलावा अल्लाह सुबहाना ताला ने इनको फ़न तामीर, आर्किटेक्चरल स्किल्स दी थी, तामीर करते थे और इमारतें इतनी खूबसूरत के बड़े बड़े महलात पहाड़ों की बुलंदी और चोटियों पे अपने महलात बनाते थे। इनके महलों और इनके घरों की छतें जो हैं वो सोने और चांदी के आरास्ता की गए थे और उनमें नक्शो नगार बनाए जाते थे। इनके बर्तन सोने और चांदी के थे और इनकी जो अंगीठियाँ हैं उनमें जो आग जलती थी वो दार चीनी की और संदल की आग जलती थी, और इनकी अंगीठियों से जो खुशबू निकलती थी वो पूरी की पूरी बस्ती में फैल जाती थी। इनका जो सबसे बड़ा महल वो कसरे गुमदान, वो तारीख में उसका तस्करा मौजूद है, जो एक बहुत ऊंची पहाड़ी पर है। दूर दराज से जब समुंदर का सफर करके लोग इनकी बस्ती की तरफ आते थे तो इतनी महक और इतनी खुशबू की लपटें होती थी कि दूर से समुंदर में चलने वाले जहाजों को जब खुशबू आती थी तो वो कह दिया करते थे कि सबा की बस्ती आने वाली है। इतनी तरक्की और इतना माल और दूर से कसरे खमदान को देखकर लोग सबा की बस्ती को पहचान जाते थे। ये वो कौम थी, अल्लाह ने नेमतों से माला माल कर रखा था, लेकिन ये कौम, पीछे हम पढ़ चुके हैं, ये अल्लाह रहमान अपने मोहसिन रब की बजाय सूरज को पूछती थी। ना शुक्री करने वाली, इतनी मुतमद्दन जमीन, इतना बेहतरीन जमीन का टुकड़ा था, लेकिन इस जमीन पर अल्लाह रहमान की हाकमियत का निज़ाम नहीं, शैतान का निज़ाम और सूरत परस्ती की इबादत करती थी। इस कौम की रुदात यहाँ पे सुनाई जा रही है। सबा के लिए उनके अपने मस्कन में एक निशानी मौजूद थी, दो बाग दाएं बाएं। अल्लाह ने क्या कहा, यानी हर तरफ बाग ही बाग थे, इतनी खेतियां, खाओ अपने रब का दिया हुआ रिस्क और शुक्र बजा लाओ, उसका मुल्क है, उसका मुल्क उम्दा है, पाकीज़ा है और परवरदिगार है बख्शिश करने वाला, मगर वो मुंह मोड़ गए। मैं जब भी सबा की रुदात पढ़ती हूँ मुझे अपने मुल्क की रुदात याद आ जाती है। अल्लाह सुबहाना ताला फरमा रहे कि अल्लाह ने कहा खाओ अल्लाह का दिया हुआ रिज्क, खूब अल्लाह ने दिया और शुक्र करो, तुम्हें मुल्क भी उम्दा दिया है और अल्लाह ने बख्शिश करने वाला है, लेकिन वो क्या कर गए, वो मुंह मोड़ गए। मेरे रब ने हमें भी तो बेहतरीन टुकड़ा दिया, हमारे आबाओ अजदाद एक झंडे तले जमा हुए, उनका उनका ऐलान, उनका नारा ही मेरे रब को बड़ा प्यारा लगा कि अल्लाह खित्ता दे दे हम उसमें तेरा निज़ाम, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। और बस कौमों की तारीख, हाँ बहुत कुर्बानियाँ, खाक और खून का समुंदर, आग और खून का समुंदर, बड़ी कुर्बानियाँ इस्मतों और आबरुओं की थी, लेकिन कौमों की तारीख में इतने छोटे वक्फे में कभी इतनी बड़ी रियासत मिली नहीं। अरे कौमों की तो सदियां गुजर जाती हैं आज़ादी लेने के लिए, हमें इतने शॉर्टेस्ट पीरियड में अल्लाह ने बेहतरीन ज़मीन का टुकड़ा दे दिया। क्या कौम सबा को दिया था जो अल्लाह ने मुझे और आपको इस पाकिस्तान के इस खूबसूरत खित्ते में दिया। हमारे पास हवाएं हैं, सहरा है, रेगिस्तान है, नखलिस्तान है, ताकिस्तान है, हमारे पास पहाड़ भी हैं, हमारे पास समुंदर भी हैं, हमारे पास पंज नद की पंजाब की जमीन भी है, हमारे पास इस दुनिया का द बेस्ट इरिगेशन कैनाल सिस्टम भी है, और हमारे पास तिजारती शाहराहें भी हैं, हमारे पास कराकोरम हाईवे भी है, हमारे पास मोटरवेज भी हैं, हमारे पास गवादर की पोर्ट्स भी हैं, हमारे पास कराची के बहरी अड्डे भी हैं, सभी कुछ तो है। कौम सबा के पास क्या था जो हमारे पास नहीं था, लेकिन हमने नशुक्री भी की, हमने बदहदी भी की, हमने हुक्म मदूली भी की, हमने भी इस सरजमीन के ऊपर नेमतों से माला माल होने के बावजूद जमीन का टुकड़े भी दो बांटे, हमने जमीन के ऊपर अल्लाह की हाकमियत और अल्लाह के निज़ाम को नाफिज भी नहीं किया, हमने अपने कुर्बानियाँ देने वालों के खून की लाज भी नहीं रखी, और हमने बदहदी करके ना अल्लाह के कुरान को आइन बनाया, ना दस्तूर बनाया, ना निज़ाम हकूमत, ना निज़ाम खयात बनाया। अल्लाह यही तो कह रहा है, वो मुंह मोड़ गए। अल्लाह अल्लाह हमें पलटने की तौफीक अता फरमा,
अल्लाह ये कौमों के किस्से पढ़ते हैं, अल्लाह इनके अजाब और इनके इनकी रुदादों को सुन के हमें होश के नाखून लेकर वापस अपने निज़ाम को, इस पाकिस्तान को इस्लामी पाकिस्तान बनाने, कुरान के कानून और कुरान का निज़ाम इस खित्ते में नाफिज करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह मेरे कौम के लोगों को मसाइल का हल समझा दे, अल्लाह इस हल की तरफ पलटने वाली कौम बना दे। मगर वो मुंह मोड़ गए, आखिरकार हमने उन पर बंद तोड़ सैलाब, वो जो उनका सद्दे मारिब था ना, जो उनका सबसे बड़ा बंद था ना, जो उन्होंने अल्लाह के दिए हुए इल्म और फन से बनाया था, वही बंद टूट गया था, उसकी दीवारों में दराड़े पड़ गई थी और पूरी की पूरी बस्ती बह गई थी। और आपको पता है कि सैलाबों के बाद जमीन जो है वो बंजर हो जाती है, वो सोना उगलने वाली जो जमीन थी अब वो बंजर हो गई। उन पर बंद तोड़ सैलाब भेज दिया और उनके पिछले दो बागों की जगह दो बाग उन्हें और दे दिए, जिनमें कड़वे कसैले फल झाओ के दरख्त और कुछ थोड़ी सी बेरियां थीं। ये था उनके कुफर का बदला जो हमने उनको दिया, और ना शुक्र इंसान के सिवाय ऐसा बदला हम किसी को नहीं देते। और हमने उनकी और उनकी बस्तियों के दरमियान जिनको हमने बरकतें अता की थी नुमायां बस्तियां बसा दी और उनमें सफ़र की मुसाफतें एक अंदाजे पर रख दी। चलो फिरो इन रास्तों में रात और दिन पूरे अमन के साथ, हम भी तो अपने मोटरवेज पर अमन के साथ सफ़र करते हैं ना। मगर उन्होंने कहा ऐ हमारे रब हमारे सफ़र की मुसाफतें लंबी कर दे। उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया, आखिरकार हमने उन्हें अफसाना बना के रख दिया और उन्हें बिल्कुल तितर बितर कर दिए। अल्लाह हमें बड़े अजाब से पहले पलटने की तौफीक अता फरमा। यकीनन इसमें निशानी है हर उस शख्स के लिए जो साबिर और शाकिर है। उनके मामले में इब्लीस ने अपना गुमान सही पाया और उन्होंने उसी की पैरवी की, बजुज एक थोड़े से गरोह के जो मोमिन थे। इब्लीस को उन पर कोई इक्तदार हासिल ना था, मगर जो कुछ हुआ वो इसलिए हुआ कि हम ये देखना चाहते थे कि कौन आखरत का मानने वाला है और कौन उसकी तरफ से शक में पड़ा है। तेरा रब हर चीज पर निगरान है। इन मुशकीन से कहो पुकार देखो अपने माबूदों को जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा अपना माबूद समझे बैठे हो। वो ना आसमानों में ज़रा बराबर किसी चीज़ के मालिक है ना ज़मीन में, और वो आसमान और ज़मीन की मलकियत में शरीक भी नहीं है। इनमें से कोई अल्लाह का मददगार भी नहीं और अल्लाह के हजूर कोई सिफारिश भी किसी के लिए नाफे नहीं है, बजूस उस शख्स के जिसके लिए अल्लाह ने सिफारिश की इजाज़त ही दी हो। हत्ता कि जब लोगों के दिलों से घबराहट दूर हो गई तो वो सिफारिश करने वाले पूछेंगे तुम्हारे रब ने क्या जवाब दिया, वो कहेंगे ठीक जवाब मिला है और वो बुजुर्ग और बरतर है। इनसे पूछो कौन तुमको आसमान और जमीन से रिज़्क़ देता है, कहो अल्लाह। अब ला मुहायला, हम और तुम में से कोई एक हदायत पर है और एक खुली गुमराही में है। उनसे कहो जो कसूर हमने किया हो उसकी कोई बासपुरस तुमसे नहीं होगी और जो कुछ तुम कर रहे हो उसकी कोई जवाब तलबी हमसे नहीं होगी। कहो हमारा रब हमें जमा करेगा फिर हमारे दरमियान ठीक ठीक फैसला कर देगा, वो ऐसा ज़बरदस्त हाकिम है जो सब कुछ जानता है। उनसे कहो जरा मुझे दिखाओ तो सही कौन सी वो हस्तियां हैं जिन्हें तुमने उसके साथ शरीक बना लिया, हरगिज नहीं, जबरदस्त और दाना तो बस वो अल्लाह ही है। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तुमको तमाम इंसानों के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा है मगर अक्सर लोग नहीं जानते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुरान में आता ना वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ये याद रखिएगा पिछले नबी एक इलाके एक बस्ती एक कौम और एक वक्त और मियाद और पीरियड के लिए उतारे जाते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे काले और गोरे सबकी तरफ भेजा गया है। आप रहमतुल्लिल आलमीन हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत सिर्फ मक्का और मदीना की बस्ती या जजीरतुल अरब के लिए नहीं पूरी रुए ज़मीन के लिए है। आप इक्वेटर और अमेज़ॉन के पास रहने वालों, रशिया और चाइना में आबाद होने वालों, अंटार्कटिका अलास्का और ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले तमाम लोगों के लिए नबी बनाकर भेजे गए, सिर्फ उस दौर के लिए नहीं, सिर्फ आज के दौर के लिए नहीं, कयामत तक के लिए नबी बनाकर भेजे गए।
वो जो फरमाया ना इलामा इकबाल ने, मुस्लिम है हम वतन है सारा जहां हमारा, इस्लाम एक बैनुल अक्वामी दीन है, इस्लाम इज़ अ ग्लोबल रिलीजन, इस्लाम नोज नो बाउंड्रीज, हर दौर हर वक्त के लिए है। अल्लाह अल्लाह का ये सबसे बड़ा एहसान है कि उसने हमें उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्द बना दिया। ये लोग तुमसे कहते हैं कि वो कयामत का वादा कब पूरा हो अगर तुम सच्चे हो, कहो तुम्हारे लिए एक ऐसे दिन की मयाद है जिसके आने में ना घड़ी भर की ताखीर होगी और ना ही घड़ी भर तुम पहले ला सकते हो। ये काफिर कहते हैं हम इस कुरान को हरगिज़ नहीं मानेंगे और ना इससे पहले आई हुई किसी किताब को तस्लीम करेंगे। काश तुम देखो उनका उस वक्त जब ये रब अपने अपने रब के हजूर खड़े होंगे, उस वक्त एक दूसरे पर इल्जाम धरेंगे। जो लोग दुनिया में दबा कर रखे गए थे वो बड़े बनने वालों से कहेंगे अगर तुम ना होते ना तो हम मोमिन होते। वो बड़े बनने वाले इन दबे हुए लोगों को जवाब देंगे क्या हमने तुम्हें उस हदायत से रोका था जो हमारे तुम्हारे पास आई थी, बल्कि तुम तो खुद मुजरिम। वो दबे हुए लोग उन बड़े लोगों से कहेंगे नहीं बल्कि सब वो रोज़ की मकारी थी ना जब तुम हमसे कहते थे कि हम अल्लाह से कुफर करें और दूसरों को उसका हमसर ठहराएं। आखिरकार जब ये लोग अजाब देखेंगे तो अपने दिलों में पछताएंगे और हम इन मुनकरीन के गलों में तौक डाल देंगे। काहे के तौक हैं, दुनिया की मोहब्बत के तौक, हुब दुनिया हुब माल, अपनी ज़िद अपनी डिटाई अपनी बरदरी की रसूमात के तौक। क्या इन लोगों को इसके सिवा कोई बदला दिया जा सकता है कि जैसे अमल उनके थे वैसी जजा पाएं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी बस्ती में खबरदार करने वाला भेजा हो और उस बस्ती के खाते पीते लोगों ने कहा हो कि जो तुम पैगाम लेकर आए उसको हम मानते नहीं। हमेशा ऑपोजिशन इलीट और खाते पीते और सरदारों की तरफ से आई। उन्होंने हमेशा यही कहा कि हम तुमसे ज़्यादा माल और औलाद रखते हैं, हम हरगिज़ सज़ा पाने वाले नहीं। इनसे कहो मेरा रब जिसे चाहता है कुशादा रिज़्क़ देता है और जिसे चाहता है नपातुल्ला अता करता है, मगर अक्सर लोग इसकी हकीकत नहीं जानते। ये तुम्हारी दौलत और तुम्हारी औलाद नहीं जो तुम्हें हमसे करीब करती है। मैंने आपको कल भी बताया था ना, कसरत औलाद या कसरत माल ना रब की रजा का पैमाना है और ना कुर्बे इलाही के हसूल का जरिया है। हाँ मगर जो ईमान लाए और नेक अमल करे यही लोग हैं जिनके लिए उनके अमल की दोहरी जजा है और वो बुलंद बाला इमारतों में इत्मीनान से रहेंगे। और जो लोग हमारी आयात को नीचा दिखाने के लिए दौड़ धूप करते हैं वो अजाब में मुब्तला होंगे। इनसे कहो मेरा रब अपने बंदों में से जिसे चाहता है ना खुला देता है, जिसे चाहता है ना पतुला देता है। जो कुछ तुम खर्च कर देते हो उसकी जगह वही तुम्हें देता है और वो सब राजिकों से बेहतर राजिक है। अल्लाह सुबहाना ताला ने खर्च करने वाले के लिए कहा कि उसको वही उससे बेहतर देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर फरमाया था कसम है औजाद की जिसके हाथ में मेरी जान है, सदका करने से माल कम नहीं होता और माफ़ करने से इज्जत कम नहीं होती, बल्कि तवाज़ो यानी आजी करने वाले के दर्जात अल्लाह बढ़ा देता है। सदका करने वाले के लिए तो हदीस में वादा है कि जब तुम में से कोई शख्स अपने हलाल माल में से, क्योंकि अल्लाह क्या है, अल्लाह पाक है और पाकी चीज़ को कबूल करता है, हराम माल से दिया हुआ सदका कबूल नहीं होता ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई अपने हलाल माल में से सदका करता है तो अल्लाह उसे अपने दाएँ हाथ से लेता है और उसे यूँ बढ़ाता है जैसे तुम में से कोई शख्स अपने बछेरे को पढ़ाता है, यहां तक कि वो बढ़ के पहाड़ जितना हो जाता है। अल्लाह सुभान व तआला कुरान में सूरा बकरा में तो 700 गुना अजर का वादा फरमाते हैं ना, और हदीस में आता है जहन्नुम की आग से बचो चाहे खजूर का एक टुकड़ा देके, बेशक तमरतिन एक खजूर का टुकड़ा देकर। अल्लाह हमें खुले हाथों से खुले दिलों से खुली निगाहों से अल्लाह की राह में खर्च करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जो खर्च करते हैं उसको कबूल फरमा, उसको जन्नत के घर की कीमत बना और अल्लाह सुभाना ताला हमें देने वाला बनाना। अल्लाह हमें अपने अलावा किसी और की मोहताजी और माजूरी से बचाना।
और जिस दिन वो तमाम इंसानों को जमा करेगा, फिर फरिश्तों से पूछेगा, क्या ये लोग तुम्हारी इबादत करते थे? तो वो जवाब देंगे, पाक है आपकी ज़ात, हमारा ताल्लुक तो आपसे है, ना कि इन लोगों से। दरअसल ये हमारी नहीं बल्कि जिनों की, जिन कौन था, शैतान की इबादत, मतलब उसकी पैरवी करते थे। इनमें से अक्सर उसी पर ईमान लाए थे। उस वक्त हम कहेंगे, आज अब तुम में से ना किसी को कोई फ़ायदा पहुँच सकता है ना नुकसान। और ज़ालिमों से तो हम कह देंगे, अब चखो उस अजाब जहन्नुम का मज़ा जिसका तुम इनकार करते थे। उन लोगों को जब हमारी साफ साफ आयात सुनाई जाती थी जाती हैं, तो कहते हैं, ये शख्स तो बस ये चाहता है कि तुम्हें उन माबूदों से बरगश्ता कर दे जिसकी तुम इबादत करते हो और तुम्हारे बाप दादा करते हैं। और कहते हैं कि ये कुरान महज एक झूठ है। इन काफिरों के सामने जब हक आया तो उन्होंने कह दिया, ये तो शरी जादू है, हालांकि ना हम इन लोगों को पहले कोई किताब दी थी कि पढ़ते हो, ना तुमसे पहले इनकी तरफ कोई मुतनब्बे करने वाला भेजा गया था। उनसे पहले गुजरे हुए लोग झुटला चुके हैं। जो कुछ हमने उनको दिया उसके अशरे अशीर को भी ये नहीं पहुंचे, मगर जब उन्होंने मेरे रसूलों को झुटलाया तो देख लो मेरी सजा कैसी सख्त थी। इनसे कहो, मैं तुम्हें बस एक बात की नसीहत करता हूँ, खुदा के लिए तुम अकेले अकेले दो दो मिलकर अपना दिमाग तो लड़ाओ, सोचो तो सही, तुम्हारे साहिब यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आखिर ऐसी कौन सी बात है जो जुनून की हो। आपको मजनू और साहिर और काजिब कहते थे ना, वो तो एक सख्त अजाब की आमद से पहले तुम्हें मुतनब्बे कर रहा है। उनसे कह दो, अगर मैं तुमसे कोई अजर मांगता हूँ तो वो तुम्ही को मुबारक है, मेरा अजर तो अल्लाह के जिम्मे और वो हर चीज़ पर गवाह है। उनसे कहो, मेरा रब मुझ पर हक अलका करता है और वो तमाम पोशीदा हकीकतों का जानने वाला है। कहो, हक आ गया और अब बातिल के लिए कुछ नहीं हो सकता। कहो, अगर मैं गुमराह हो गया तो मेरी गुमराही का वबाल मुझ पर है, और मैं अगर हदायत पर हूँ तो उस वही की बुनियाद पर हूँ जो मेरे रब मेरे ऊपर नाजिल करता है, वो सब कुछ सुनता और करीब है। काश तुम देखो उन्हें इस वक्त जब ये लोग घबराए फिर रहे होंगे, कहीं इसे बच कर ना जा सकेंगे बल्कि करीब ही से पकड़ लिए जाएंगे। उस वक्त ये कहेंगे, हम उस पर ईमान ले आए, हालांकि अब दूर निकली हुई चीज कहाँ हाथ आ सकती है, इससे पहले ये कुफर कर चुके हैं और बिला तहकीक दूर दूर की कोड़ियां लाया करते थे। उस वक्त जिस चीज की ये तमन्ना कर रहे होंगे उससे महरूम कर दिए जाएंगे, और जिस तरह उनके पेश रो हम मशरब महरूम हो चुके हैं, ये बड़े गुमराह कुन शक में पड़े हुए थे। गुमराह कुन शक वाले खसारे से दो चार और फला से महरूम हो जाएंगे। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में पहली आयत सूरत पकड़ाते ही क्या कहा था, दालिकल किताबु ला रैबा फी, इसमें शक ना करना। मुनाफिकों की सिफत है, मुज़ब्ज़िबीना बैना ज़ालिक, के वो डामा डोल हैं, वो शक में मुतरद्दिद हैं। और आपने भी हदीस में फरमाया, शक से बचो क्योंकि इसी ने पिछलों को हलाक और बर्बाद किया। अल्लाह हमें शक से तरद्दुद से बच के शरा सदर होकर कुरान और कुरान की तफसीर को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सूरा फातिर, सूरा फातिर मक्की सूरत है, 5 रकुआत हैं और 45 आयात पर मुश्तमिल है। हाँ जी, और मैं ये भी बताती चलूँ कि सूरा सबा से अब हमारा सूरतों का 5वां ग्रुप शुरू हो गया। चौथा ग्रुप आखिरी मदनी सूरत सूरा अहज़ाब थी, और फिर सूरा सबा से आगे 10 सूरतों वाला 5वां ग्रुप, 5वां ग्रुप है जिसमें 10 सूरतें हैं। इसमें 7 सूरतें जो हैं वो हमारी मक्की सूरतें हैं जो सूरा सबा से शुरू होती हैं, और फिर उसके बाद 3 मदनी सूरतें, सूरा मोहम्मद, सूरा अल-फतह और सूरा हुजरात। तो ये 5वें सूरा ग्रुप की दूसरी सूरत है। 5 रकुआत हैं, 45 आयात हैं, तरतीब के एतबार से 35वें नंबर पर हैं, और पहली ही आयत में फातिर के अल्फाज की वजह से इसका नाम है, और वैसे इसको सूरा अल-मलाइका भी कहा गया है क्योंकि फरिश्तों का तस्करा भी इब्तदाई आयात में है। और मक्का का जो मुतवस्सित जो सेकंड दौर है, दरमियाना दौर है, उसमें ये सूरत नाजिल हुई है, और अकायद पर बुनियादी तौर पर इसकी बात है, और पिछली सूरत का एक हम मजमून सूरत है, और सूरा सबा का इट मेक्स अ पेयर, ये सूरा सबा का मुसन्ना या सूरा सबा का एक पेयर है सूरा फातिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, तारीफ अल्लाह के लिए है जो आसमान और ज़मीन का बनाने वाला और फरिश्तों को पैगाम रसाम मुकर्रर करने वाला है।
अल्लाह सुबहाना ताला ने सूरह फातिर की पहली आयत में जाएलिल मलाइकति रुसुलन, अल्लाह ने फरिश्तों का तस्करा किया। फरिश्ते अल्लाह सुबहाना ताला की एक बड़ी मुकर्रब और बड़ी ख़ास एक मखलूक हैं। ये नूरी मखलूक हैं, जिनों और इंसानों से पहले अल्लाह ने फरिश्तों को तख्लीक कर रखा था, और ये वो मखलूक है जो अल्लाह सुबहाना ताला की हर हाल में अताअत करती है। अल्लाह ने कुरान में इनकी सिफ्त फरमाई है, वयफअलूना मा युअमरून, वो करते हैं जो वो हुक्म दिए जाते हैं। इनके अंदर शर और नाफरमानी और गुनाह का कोई जज्बा और अंसर ही नहीं रखा गया। ये सिर्फ अल्लाह की बंदगी और अताअत ही करते हैं, ये साहिब इख्तियार नहीं। लिहाजा इनसे ना हिसाब किताब सजा जजा का कोई तसव्वुर नहीं, ना इख्तियार अमल है। सिर्फ नेकी का जज्बा इनके अंदर वदियत किया गया है, शर और बदी का कोई अंसर इनके इनके मिजाज में वदियत किया ही नहीं किया। ये वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह की कसरत से तस्बीह करते हैं। ये खुद फरमाते हैं, नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक, अल्लाह की हमदो सना और तकदीस करना इनका एक लाजिम अमल है। और फरिश्तों की तस्बीह सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अजीम, ये वो दो कलमात जो जबान पर खलके हैं, मीज़ान अदल पर भारी हैं और रहमान को बड़े महबूब हैं। ये फरिश्तों की तस्बीह है जो पुकारने वाला अगर दिन में पुकारता है, तो अगर उसके गुनाह समुंदर की झाग के बराबर भी होते हैं तो वो गुनाह बख्श दिए जाते हैं। ये फरिश्तों की तस्बीह है। और ये फरिश्ते कसरत से सजदा करते हैं। हदीस के अल्फाज हैं, आपने सहाबा इकराम से पूछा कि मुझे आसमान के चिरकने की आवाज़ आई, क्या तुमने भी सुना? सहाबा इकराम ने फरमाया कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसमान चिरकने ही के लायक है। चिरकना वो जो लकड़ी की आपस में दो सतहें जब आपस में रगड़ती हैं ना, तो उस क्रीकिंग वॉइस को चिरकना कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इसलिए है कि आसमान चिरकने ही के लायक है, क्योंकि आसमान में कोई एक बालिश्त भर जगह ऐसी नहीं है जहां किसी फरिश्ते का सर सजदे में ना हो। ये फरिश्ते तवाफ भी करते हैं। बैतुल मामूर जो खाना काबा के बिल्कुल ऊपर सातवें आसमान पे अल्लाह के घर का एक इमेज है, ये फरिश्ते उसका तवाफ करते हैं। 70,000 फरिश्ते एक दिन अल्लाह के घर का तवाफ करते हैं। और हदीस फरिश्तों की कसरत के लिए बताती है कि जिस फरिश्ते की एक दफ़ा बारी आ गई, उसने अभी दूसरी दफ़ा तवाफ नहीं किया। ये फरिश्ते इतने कसीर फरिश्ते हमदो सना ताबियादारी फरमा बरदारी और अतात करते हैं। अल्लाह को मेरी आपकी बंदगी सजदों तस्बीहात और फरमा बरदारी की ज़रूरत नहीं है, है तो मुझे और आपको खुद है। और ये फरिश्ते अल्लाह के कायनात के निज़ाम को चलाने में, कोई हवाओं का, कोई पहाड़ों का, कोई दरियाओं का, कोई ज़िंदगी मौत का, ये मुख्तलिफ ड्यूटीज़ पर अपॉइंट किए जाते हैं। और जो ड्यूटीज़ पर आने वाले फरिश्ते हैं, उनकी ड्यूटी चेंज होती है फजर और असर के वक्त, फिर अल्लाह के हजूर गवाहियाँ पहुँचाते हैं। फरिश्ते मुख्तलिफ, हमें पता चलता है कि जो चार बड़े बड़े फरिश्ते हैं, उनका नाम तो हम बचपन से सीखते चले आते हैं। फरिश्तों के सरदार जो वही लाने और तरसील का ज़रिया बने, हज़रत जिब्राइल, वो बड़े मजबूत और ताकतवर और फरिश्तों के सरदार। फिर उसके बाद मौत का फरिश्ता हज़रत इज़राइल, जो जान को और रूह को फना करते हैं और काबू करते हैं। और बारिशों के फरिश्ते हज़रत इसराफील और हज़रत मीकाईल, और सूर में फूंक मारने के लिए जो फरिश्ते मुंह पर सूर पर मुंह रख के मुंतजर हैं कि जुम्मे के दिन अल्लाह के हुक्म पर सूर में फूंक मारेंगे, वो हज़रत इसराफील। और फिर इसके बाद हमें पता चलता है कि हर एक के मुहाफिज और निगरान फरिश्ते हैं, करामन कातबीन, जो दाएं बाएं फरिश्ते हमारे आमाल नामे को लिख रहे हैं अल्लाह के हुक्म से, जो सूरह यासीन में इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे, इन्ना नहनु नक्तुबु मा कद्दमू व आसारहुम कुल्ला शयइन अहसैनाहू फी इमाम मुबीन। ये कौन करते हैं? करामन कातबीन, अल्लाह के बताए हुए तरीके और चार्टर के मुताबिक। और फिर करामन कातबीन के साथ हमें पता चलता है कि मुहाफिज निगरान फरिश्ते, और फिर कब्र में वो मुनकर और नकीर।
वो मुनकिर और नकीर जिनका हुलिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत से बताया कि उनकी आंखें नीले रंग की और बड़े बड़े तांबे के देजकों की तरह होंगी, उनके दांत लंबे लंबे नुकीले दांत होंगे और उनके लंबे लंबे बाल होंगे जिसके साथ वो ज़मीन को रोंगते हुए आएंगे और दांतों के साथ अपनी ज़मीन को कुरेदते हुए आएंगे और उनकी आवाज़ बिजली की कड़क की तरह होगी। और वो शख्स जो कब्र में दफन किया जा रहा होगा उसके रिश्तेदार जा ही रहे होंगे तो वो उसको उठा के बिठाएंगे और तीन सवाल करेंगे, तुम्हारा रब कौन था, तुम्हारा रसूल कौन था, तुम्हारा दीन कौन सा था। ये तीन सवाल मुनकिर और नकीर करेंगे और फिर अजाब कब्र के फरिश्ते जिनकी रुदात बताई जाती है कि वो अंधे और बहरे होंगे, वो गुर्जों के साथ बेनमाजियों को उनकी पेशानी पर आंखों के दरमियान जरबे लगाएंगे, ना चीखने की आवाज़ सुनेंगे ना रोने का अंदाज देखेंगे। और फिर हमें पता चलता है कि अजाब के फरिश्तों को जब वो आएंगे कब्र वाले के लिए तो दाएं जानिब से नमाजें रोकेंगी, पाइंती की जानिब से उसकी मस्जिद की तरफ जाने वाले कदम रोकेंगे, उसकी बाएं जानिब से उसकी ज़कात रोकेगी, सामने से सदके और सरहाने की जानिब से कुरान रोकेगा। सूर के फूंके जाने के बाद दो फरिश्ते साइक और शहीद, हांकने वाला और गवाही देने वाला, और फिर फरिश्ते ततनज़्ज़लू अलैहिमुल मलाइका, फरिश्ते कुछ हैं वो इंसानों के मुआविन और उनके दोस्त बन जाते हैं जो जन्नत तक उनके साथ रहते हैं। फिर उसके बाद जन्नत और जहन्नम के दारोगा फरिश्ते, जन्नत के फरिश्ते कहेंगे सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तअमलून, सलामती हो जन्नत में दाखिल हो जाओ अपने आमाल के बदले। और जहन्नम के दारोगा जो इंतहाई कभी शक्लों वाले होंगे, जहन्नमी निकलेंगे तो वो फिर उनको वहां पर धकेल देंगे। ये फरिश्ते हैं, लेकिन वो जो कहने वालों ने कहा इंसान तो मस्जूद मलाइका है, इंसान तो अशरफुल मखलूकात है, वो जो फरमाया गया ना फरिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा, कुरान और हदीस के इल्म के हसूल की मेहनत, इस इल्म पर अमल की मेहनत। अल्लाह हमें इस मेहनत की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह ने फरमाया कि ऐसे फरिश्ते हैं जिनके दो दो तीन तीन और चार चार बाजू हैं, वो अपनी मखलूक की साख्त में इजाफा करता है जैसे वो चाहता है। कुछ फरिश्तों के दो हैं, कुछ के तीन और चार हैं। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में दो दफ़ा देखा है और उसका तस्करा इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। एक मौके पर जब फतरतुल बही के पीरियड के बाद वो कुर्सी पर थे और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़मीन से लेके आसमान तक जो सारा खला है ना उनके परों से भर गई थी, ये गोया फरिश्तों के सरदार हैं ना। और दूसरे मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके 600 पर थे। अल्लाह जिस रहमत का दरवाज़ा भी लोगों के लिए खोल देता है उसे कोई रोकने वाला नहीं, वो जिसे वो बंद कर देता है उसे अल्लाह के बाद कोई दूसरा खोलने वाला नहीं, वो ज़बरदस्त और रहीम है, हकीम है। लोगों तुम पर अल्लाह के जो एहसानात हैं उन्हें याद रखो, क्या अल्लाह के सिवा कोई और खालिक भी है जो तुम्हें ज़मीन से रिज़्क़ देता हो, कोई माबूद उसके सिवा नहीं, आखिर तुम कहाँ से धोखा खा रहे हो। अब अगर ये लोग तुम्हें झुटलाते हैं ना तो ये कोई नई बात नहीं है, तुमसे पहले भी बहुत से रसूल झुटलाए जा चुके हैं और सारे मामलात आखिरकार अल्लाह ही की तरफ रजू होने वाले। लोगों अल्लाह का वादा बरहक है, दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें धोखे में ना डाले और ना ही वो बड़ा धोखेबाज तुम्हें अल्लाह के बारे में धोखा देने पाए। दर हकीकत शैतान तुम्हारा दुश्मन है, इसलिए तुम भी उसे अपना दुश्मन ही समझो। वो तो अपने पैरों को अपने राह पर बुला रहा है कि वो दोज़िख में शामिल हो जाएं। जो लोग कुफर कर रहे हैं उनके लिए सख्त अजाब है और जो लोग ईमान ला रहे हैं नेक अमल करेंगे उनके लिए बख्शिश और अजर है। रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। भला कुछ ठिकाना है उस शख्स की गुमराही का जिसके लिए उसका बुरा अमल ही खुशनुमा बना दिया गया और वो उसे अच्छा भी समझ रहा है। हकीकत यह है कि अल्लाह जिसे चाहता है गुमराही में डालता है और जिसे चाहता है राह रास्त दिखा देता है। बस खामखा तुम्हारी जान इन लोगों के खातिर गम और अफसोस में ना घुले, जो कुछ ये कर रहे हैं ना अल्लाह को खूब इल्म है। वो तो अल्लाह ही है जो हवाओं को भेजता है, फिर वो बादल उठाती हैं, फिर हम उसे एक उजाड़ इलाके की तरफ ले जाते हैं और उसी ज़मीन को जिला उठाते हैं जो मुरी पड़ी थी। मरे हुए इंसानों का भी जीना ऐसा ही होगा। जो इज्जत चाहता है उसे मालूम होना चाहिए कि इज्जत सारी की सारी अल्लाह के पास है। ए मुइज़, हमारी औलादों और हमारी नस्लों की इज्जत, ईमान, इस्मतों, आबरू और हया की हिफाजत फरमा।
आयत नंबर 10 पढ़ें। अल्लाह फरमा रहा है कि उसके यहाँ, अल्लाह के यहाँ जो चीज़ ऊपर चढ़ती है वो सिर्फ पाकीज़ा कौल है और अमले सवाले उसको ऊपर चढ़ाता है। ऊपर क्या क्या चढ़ता है, तीन चीज़ें देख लीजिए। ऊपर लोगों के आमाल जाते हैं, मरने के बाद लोगों की रूहें जाती हैं, और फिर ऊपर हाजत रवाई करने वालों की दुआएं चढ़ती हैं। क्या चीज़ ऊपर चढ़ाती है? ऊपर चढ़ाने को, इन तीनों चीज़ों को आसमान के दरवाजे खोलकर ऊपर चढ़ाने का ज़रिया कौन सी दो चीज़ें बनती हैं? पाकीज़ा कौल। क्या मुराद है? ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी ईमान। और दूसरा, ईमान लाने के बाद कुरान और हदीस के पैमाने के मुताबिक किया हुआ अमल, अमले सवाले। ये दो चीज़ें, इन तीन चीज़ों को ऊपर आसमान से दरवाज़ों से चढ़ने का ज़रिया और वसीला बनती है। मसलन अगर आप देखें तो इंसान आमाल करता है, हमारे आमाल हर असर और हर फजर के वक़्त अल्लाह के हजूर पेश किए जाते हैं, और हर पीर और जुमेरात को भी, हदीस के अल्फाज है ना कि हर शख्स के अमाल अल्लाह के हजूर पीर और जुमेरात को पेश किए जाते हैं, लेकिन सिर्फ उन दो लोगों का हिसाब मुअख्खर कर दिया जाता है जो आपस में बग़ैर वजह के नाराज़ हैं। तो गोया अमाल जो आसमान के दरवाज़ों को अबूर करके, इल्लीयीन, अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में हमें बताता है ना, व मा अदरा का इल्लीयीन, तुम्हें पता है कि वो इल्लीयीन क्या है? अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से नेक आमाल और नेक अमल करने वालों के अमल के रिकॉर्ड रखने के लिए जन्नत में एक दफ्तर है जिसे इल्लीयीन कहा जाता है। जब कोई शख्स नेक अमल करता है तो उसके नेक अमल के लिए आसमान के दरवाजे, ईमान की हालत में, ईमान की हालत में जब कोई शख्स कुरान और हदीस के पैमाने के मुताबिक अमल करता है तो ऐसे साहिब ईमान के आमाले सवालिया के लिए आसमान का दरवाज़ा खोल दिया जाता है, और ये नेक आमाल अबरार के, नेकोकारों के आमाल इल्लीयीन में रख दिए जाते हैं। लेकिन जो शख्स बग़ैर ईमान के, या वो शख्स कुरान और हदीस के पैमाने से हटे हुए गुनाह के अमल, हराम के अमल, कदूदुल्लाह से तजावुज़ के अमल करता है, तो उन आमाल के लिए आसमान का दरवाज़ा हरगिज़ नहीं खुलता। और उन आमाल को, हदीस से पता चलता है, उन आमाल को पटख के ज़मीन के नीचे एक दफ्तर है, सिज्जीन का कैद खाना। गुनाह के आमाल को उस सिज्जीन के कैद खाने में रकम कर दिया जाता है। इसी तरह रूहें, जब एक इंसान फौत होता है और मलिकुल मौत और उसके साथ के फरिश्तों के परे उसकी रूह को लेकर आसमान की तरफ चलते हैं, तो अगर वो शख्स अबरार में से, नेकोकारों में से था, सवालहीन में से था, साहिब ईमान था, और उसके आमाल नामे में से अक्सर आमाल और कसरत के आमाल इल्लीयीन में है, तो इस नेकोकार की रूह के लिए भी आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। जहाँ इसके नेकोकारों के अमल थे, जहाँ इस सवाले शख्स के आमाल की कसरत थी, इसकी रूह को भी इसके आमाल के साथ इल्लीयीन में पहुँचा दिया जाता है। लेकिन इसके बरखिलाफ जो गुनाहगार होते हैं, जो फासिक फाजिर, मुनाफिक, नाफरमान, सरकश होते हैं, इनके अक्सर आमाल चूँकि सिज्जीन में होते हैं, तो फिर इनकी रूह के लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाते। ना इनके पास पाकीज़ा कौल था, ना इनके पास आमाले सवाले थे। गंदी रूह को उसके गंदे गुनाहों के बोझ के साथ सिज्जीन में कैद कर दिया जाता है। और फिर दुआएं, दुआएं किसके बाद कबूल होती हैं? साहिब ईमान की दुआएं आमाले सवालेहा के साथ कबूल होती हैं। आमाले सवालेहा दुआ की कबूलियत का जरिया और वसीला बनते हैं। आमाले सवालेहा दुआ को अल्लाह के अर्श तक पहुंचाने का वसीला बनते हैं। इंशाल्लाह दुआ की कबूलियत के फैक्टर्स पे आगे बात होगी, लेकिन अगर मुख्तसरन यहाँ पर देख लीजिए कि कौन से आमाल। आपको पता है अजान का जवाब देने के बाद, अजान और अकामत के बाद दुआएं कबूल होती हैं, वुजू करने के बाद दुआएं कबूल होती हैं, नमाज के रकू में, सजूद में, क़याम में दुआएं कबूल होती हैं, सलाम फेरने के बाद, फ़र्ज़ नमाज, टोटल नमाज, जुम्मे के बाद दुआएं कबूल होती हैं, तहज्जुद में दुआएं कबूल होती हैं, ईदैन में दुआएं कबूल होती हैं, और फिर रोज़ा तो पूरे का पूरा, सहरी और अफ्तार के वक्त दुआएं कबूल होती हैं, रोज़ेदार की दिन में दुआएं कबूल होती हैं, और हज का सफ़र तो पूरे का पूरा है ही दुआओं की कबूलियत का सफ़र।
ज़कात और सदक़ात की अदायगी के नेक अमल के बाद दुआएं कबूल होती हैं। तो औलाद वालदेन के लिए, वालदेन औलाद के लिए, उस्ताद शागिर्द और शागिर्द उस्ताद की मोहब्बत में दुआएं करते हैं तो ये दुआएं कबूल होती हैं, ये अमाल सालिहा में की जाने वाली दुआएं कबूल होती हैं और यही इस आयत की तशरीह है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें ईमान पर जमने और कुरान और हदीस के पैमाने पर अमल करने वाला खुशनसीब बना, हमारे आमाल को और हमारी रूहों को सिजीन में पहुंचने वाली बनाना, और अल्लाह हमारी दुआओं को हम सबको मकबूल दुआ बना दे। रहे वो लोग जो बेहूदा चालबाजियां करते हैं, उनके लिए सख्त अजाब है और उनके लिए मकर खुद ही गारत होने वाला है। अल्लाह ने तुमको मिट्टी से पैदा किया, फिर नुतफे से, फिर तुम्हारे जोड़े बना दिए, मर्द और औरत के कोई औरत हामला नहीं होती, ना बच्चा जनती है, मगर ये सब कुछ अल्लाह के इल्म में, और कोई उम्र पाने वाला उम्र नहीं पाता और ना किसी की उम्र में कुछ कमी होती है, मगर ये सब कुछ किताब में लिखा है। अल्लाह के लिए ये काम बहुत आसान है। पानी के दो ज़खीरे एक जैसे नहीं हैं, कौन, एक दरिया और एक समुंदर, एक मीठा प्यास बुझाने वाला पीने में खुशगवार, दूसरा कौन सा, समुंदर का सख्त खारी हलक छील दे, मगर दोनों से तुम तरोताज़ा गोश्त निकालते हो, पहनने के लिए जीनत का सामान निकालते हो, और इसी पानी में तुम देखते हो कि किश्तियाँ उसका सीना चीरते हुए चली जा रही हैं, ताकि तुम अल्लाह का फजल तलाश करो और उसके शुक्रगुजार बन जाओ। देखते हो कि अल्लाह सुबहाना ताला, तुम देखते हो कि दिन के अंदर रात को और रात के अंदर दिन को परोता हुआ ले आता है, चांद और सूरज को उसी ने मुसख़र कर रखा है, ये सब कुछ एक वक्त मुकर्रर तक चले जा रहे हैं। वही अल्लाह जिसके ये काम है, तुम्हारा रब है, बादशाही उसी की है, उसे छोड़कर जिन दूसरों को तुम पुकारते हो वो तो एक परे का के भी मालिक नहीं है, उन्हें पुकारो तो वो तुम्हारी दुआएँ सुन नहीं सकते। जिस जिसको अल्लाह के साथ शरीक किया जाता है, ईसा इब्नुल्लाह, उज़ैर इब्नुल्लाह, फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बनाकर शरीक करते थे, और यहाँ कब्रों वालों को शरीक किया जाता है, उन्हें पुकारो तो तुम्हारी दुआएं सुन नहीं सकते। चले अगर समय मौता पर कुछ डिबेट है भी सुन लेते हैं तो उनका जवाब तो नहीं दे सकते ना, कयामत के रोज वो तुम्हारी शिक का इनकार कर देंगे। हकीकत हाल की ऐसी खबर, सही खबर तुम्हें खबरदार के सिवा और कोई नहीं दे सकता। मेरा ख्याल है इसको हम 5 मिनट में रीड करके ना मुकम्मल कर लें सूरत को। लोगों, तुम ही अल्लाह के मोहताज हो, अल्लाह तो गनी और हमीद है, वो चाहे तो तुम्हें हटाकर कोई नई खलकत तुम्हारी जगह ले आए, ऐसा करना उसके लिए दुश्वार नहीं, कोई बोझ उठाने वाला दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, कोई लदावा नफ्स अपने बोझ उठाने के लिए पुकारेगा तो कोई बार का अदना हिस्सा भी नहीं बटाएगा, और ना ही कोई चाहेगा तो करीब तरीन रिश्तेदार ही क्यों ना हो। तुम सिर्फ उन लोगों को मुतनब्बे कर सकते हो जो बेदेखे अपने रब से डरते हैं, नमाज कायम करते हैं, जो शख्स पाकीज़गी इख्तियार करेगा, गुनाहों को निकालेगा, नेकियों को नशोनुमा करेगा, अपने लिए भलाई करेगा। पलटना तो सबको अल्लाह की तरफ है, अंधा आँखों वाला वो बराबर तो नहीं है, तारीखियाँ रोशनियाँ भी बराबर नहीं, ठंडी छाँव धूप की तपिश एक जैसी है, और ना ही जिंदे मुर्दे बराबर हैं। अल्लाह जिसे चाहता है सुनवाता है, मगर तुम उन लोगों को नहीं सुनवा सकते जो कब्रों में हैं। पीछे कहा गया था जिनके नफ्स मुर्दा हैं, या जो हकीकी मुर्दा हैं, या हकीकत में कह दिया गया मन फिल कबूर, आप कब्रों वालों को नहीं सुना सकते तो क्या मैं और आप सुना सकते हैं? तुम तो एक खबरदार करने वाले हो, हमने तुम्हें हक के साथ भेजा है, खुशखबरी देने वाला, डराने वाला, कोई उम्मत ऐसी नहीं जिसमें मुतनब्बे करने वाला ना आया हो। अब अगर ये लोग तुम्हें झुटलाते हैं ना, तो इससे पहले गुजरे हुए लोग भी झुटला चुके हैं, उनके पास उनके रसूल खुले दलाइल सखीफे रोशन दे निशानियां देने वाली किताबें लेकर आई, फिर जिन लोगों ने ना माना उनको मैंने पकड़ लिया, और देख लो मेरी सजा कैसी सख्त थी। क्या तुम देखते नहीं हो अल्लाह आसमान से पानी बरसाता है, इसके जरिए से तरह तरह के फल आते हैं जिनके रंग मुख्तलिफ, पहाड़ों में भी सुर्ख सफेद गहरी स्याह धारियां हैं जिनके रंग मुख्तलिफ हैं, और इसी तरह इंसानों जानवरों मवेशियों के भी रंग मुख्तलिफ हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह बंदों में से सिर्फ इल्म रखने वाले ही अल्लाह से डरते हैं, बेशक अल्लाह जबरदस्त और गफूर और रहीम है। जो लोग
अल्लाह की किताब की तलावत करते हैं, नमाज कायम करते हैं, और जो कुछ हमने दिया है रिज़्क़ खुले छुपे खर्च करते हैं, यकीनन वो ऐसी तजारत के मुतवक्के हैं जिसमें कोई खसारा नहीं होगा। इस तजारत में उन्होंने अपना सभी कुछ खपाया है ताकि अल्लाह उनके अजर उनको पूरे पूरे दे दे और मज़ीद अपने फजल से उनको अता कर दे। वो बख्शने वाला और कदरदान है। जो किताब हमने तुम्हारी तरफ वही के ज़रिए भेजी है वो हक़ है, तस्दीक करती हुई आई है उन किताबों की जो उससे पहले थी। बेशक अल्लाह अपने बंदों के हाल से बाखबर और हर चीज़ पर निगाह रखने वाला है। फिर हमने इस किताब का वारिस बना दिया उन लोगों को जिन्हें हमने वरासत के लिए अपने बंदों में से चुना था। जब कुरान मिलता है तो तीन कैटेगरीज, पहला जो कोई अपने नफ्स पर जुल्म करता है, यानी कुरान पढ़ता है लेकिन अतात नहीं करता, हाँ अतात के पैमाने से निकल जाता है, कोई बीच रस है, मॉडरेट्स है, आधा दीन की तरफ, उत्किलु फिसल में काफा नहीं हुआ, बीच रस है, और कोई अल्लाह के इज़्ज़त से नेकियों में सब कट ले जाता है। अल्लाह हमें इनमें बना दे, ये बहुत बड़ा फजल है। ये कहाँ जाएंगे? हमेशा रहने वाली जन्नतें जिनमें ये लोग दाखिल होंगे। वहाँ क्या मिलेगा? उन्हें सोने के कंगनों और मोतियों से कहाँ कहाँ तक जाने हैं, जहाँ जहाँ तक वुजू का पानी जाना है, वहाँ उनका लिबास रेशम का होगा। और वह जन्नत में जाकर क्या कहेंगे? ये खुशखबरी के मिलने की दुआ है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने हमसे गम दूर कर दिया। यकीनन हमारा रब माफ़ करने वाला कदरदान है, जिसने हमें अपने फजल से अब्दी कयाम की जगह पर ठहराया। अब जन्नत में क्या होगा? कोई मुशक्कत नहीं होगी। दुनिया में थक थक के आए हैं ना अल्लाह की खातिर, और कोई थकान भी नहीं होगी। जिन लोगों ने कुफर किया है उनके लिए जहन्नुम की आग है, ना उनका किस्सा पाक किया जाएगा और ना कि वो मर जाएं, और ना जहन्नुम के अजाब में कोई कमी होगी। इस तरह हम बदला देते हैं हर उस शख्स को जो कुफर करता है। वो वहाँ चीख चीख कर कहेंगे, अल्लाह हमें यहाँ से निकाल दे ताकि हम नेक अमल करें, उन अमाल से मुख्तलिफ जो हम पहले करते थे। उन्हें जवाब दिया जाएगा, क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी जिससे कोई सबक लेना चाहते तो ले लेते? तुम्हारे पास मुतनब्बे करने वाला भी आया था, अब मजा चखो, जालिमों का कोई मददगार नहीं। अल्लाह आसमानों और ज़मीनों की हर पोशीदा चीज़ से वाकिफ है, वो तो सीनों के राज भी जानता है। वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में खलीफा बनाया। अब जो कोई कुफर करता है उसके कुफर का वबाल उस पर है, और काफरों को उनके कुफर के सिवा कोई तरक्की नहीं देता। उनका रब गज़ब उन पर ज़्यादा से ज़्यादा भड़क जाता है। काफरों के लिए खसारे में इजाफे के सिवा कोई तरक्की नहीं। इनसे कहो, कभी तुमने देखा है अपने उन शरीकों को जिन्हें तुम खुदा को छोड़कर पुकारते हो? मुझे बताओ तो सही, उन्होंने जमीन में क्या पैदा किया या आसमानों में उनकी क्या शिरकत है? अगर नहीं तो उनसे पूछो, क्या हमने कोई तहरीर लिख के दी थी जिसकी बिना पर ये अपने शरीक के लिए कोई सनद रखते हैं? नहीं, बल्कि ये जालिम एक दूसरे को महज फरेब के झांसे दे रहे हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह ही है जो आसमानों और जमीनों को टल जाने से रोके हुए, और अगर वो टल जाए ना तो इसके बाद कोई दूसरा थामने वाला नहीं। वो हलीम और गफूर है। ये लोग कड़ी कड़ी खस्में खा कर कहते हैं कि अगर कोई ख़बरदार करने वाला उनके यहाँ आ गया होता तो दुनिया की हर दूसरी कौम से ज़्यादा रास्तरों होते, मगर जब ख़बरदार करने वाला इनके पास आ गया तो उसकी आमद ने उनके अंदर हक़ से फ़िरार के सिवा किसी चीज़ में इजाफा नहीं किया। ये ज़मीन में और ज़्यादा तकबरी करने लगे और बुरी बुरी चालें चलने लगे, हालाँकि बुरी चालें अपने चलने वालों को ले बैठती हैं। अब क्या ये लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि पिछली कौम के साथ अल्लाह का जो तरीका रहा है वो इनके साथ भी बरता जाए? यही बात है तो तुम अल्लाह के तरीके में हरगिज कोई तब्दीली नहीं पाओगे, और तुम कभी नहीं देखोगे कि अल्लाह की सुन्नत को इस मुकर्रर रास्ते से कोई ताकत फेर सकती है। क्या ये लोग जमीन में कभी चले फिरे नहीं है कि उन्हें उन लोगों का अंजाम ही नजर आता जो उनसे पहले गुजर चुके हैं और उनसे बहुत ज्यादा ताकतवर थे? अल्लाह को कोई चीज आजिज करने वाली नहीं, ना आसमान में ना जमीन में। वो सब कुछ जानता है और हर चीज पर कुदरत रखता है। अगर कहीं वो इन लोगों को इनके करतूतों पर पकड़ता ना तो जमीन पर किसी मुतनफ़िस को छोड़ता ही ना, मगर वो उन्हें मुकर्ररा वक्त के लिए मोहलत दे रहा है। फिर जब उनका वक्त पूरा हो जाएगा तो अल्लाह उनके अपने बंदों को देख लेगा।
اللهم حاسبنا حسابا يسيرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.